بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں کہ جس نے اس کائنات کو عدم سے وجود بخشا اور ہر قسم کی رحمت اور درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہو۔ آج ہماری دورہ قرآن کی 9ویں کلاس ہے جس میں آج ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 64 سے شروع کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سننے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھ لیجئے کہ قرآن مجید کا آغاز ہم نے سورۃ فاتحہ سے کیا اور سورۃ بقرہ میں بہت سارے احکامات جانے، اور پھر سورۃ بقرہ جس طرح یہود کے متعلق بہت سارے واقعات اور بہت کچھ بیان فرمایا، اسی طرح سورۃ آل عمران اہل کتاب کا دوسرا گروہ نصارہ، ان کے بارے میں بیانات یہاں پہ موجود ہیں۔ اور سورۃ آل عمران کی پہلی 83 آیات اس وقت نازل ہوئی تھیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سن 9 ہجری میں نجران کا وفد آیا تھا، عیسائیوں کا، پادریوں کا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ اسلام کے بارے میں، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بحث مباحثہ اور مسائل پوچھنے آئے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت سورۃ آل عمران کی یہ شروع کی آیات نازل فرمائی تھی، جن آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید بیان کرنے کے بعد ایک بہت بڑا اصول دیا ہے کہ اللہ کا کلام قرآن مجید میں محکم آیات جو ہیں وہ ہمارے ایمان لانے اور عمل کرنے کے لیے ہیں، اور کچھ دوسری آیات ہیں جس سے متشابہ ہیں، دو تین معنی بن سکتے ہیں یا ان کا کوئی معنی نہیں بن سکتا ہے، ان آیات کو اللہ ہی جانتا ہے، ہمارے لیے حکم ان پہ ایمان لانا ہے۔ اور ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے دلوں کو ثابت قدم رکھ اور ہمارے دلوں کو ٹیڑھ پنا ہمارے دلوں میں پھیل، ہمارے دلوں میں اللہ ہمیں ہمارے دلوں کو سیدھا اور ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کی پیدائش سے واقعے کا آغاز فرمایا کہ کس طرح حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے انہیں اللہ کے دین کی خاطر وقف کیا، اور اس کے بعد حضرت زکریہ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یحییٰ علیہ السلام دیے، اور اس کے بعد مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا مقام بخشا کہ اللہ کی عبادت 24 گھنٹے کیا کرتی تھیں، اور اللہ نے انہیں بغیر باپ کے بیٹا عطا فرمایا، اور بیٹا بھی ایسا کہ جس نے بچپن میں ماں کے گود میں بھی اپنی گواہی دی، جس کی تفصیل انشاءاللہ سورۃ مریم میں آئے گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے اپنے اس نبی کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، جب ان کے مخالفین بہت زیادہ بڑھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پہ اٹھا لیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو
आसमानों पे उठा लिया और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दोबारा ज़मीन पे नाजल फरमाना है। और ये मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायात हैं, यानी यकीनन पक्की बात है कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजल करना है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन में दोबारा आना है। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम का पैदा होना ऐसा ही है जैसा कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा फरमाया था, तो अल्लाह ताला ने ऐसे ही ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर बाप के, बग़ैर किसी मुकद्दमे के अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया है। अल्लाह अकबर। यही मज़मून चलता आ रहा था कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये ईसाई लोग, ये नसारा लोग अगर बात को नहीं मान रहे हैं तो फिर उन्हें कहें कि आओ हमारे साथ चैलेंज कर लें, मुबाहला कर लें कि हम अपने बच्चों को बाहर ले आते हैं और तुम अपने बीवी बच्चों को बाहर लेके आ जाओ और मैदान में आके अल्लाह ताला से इस चीज़ की हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हम में जो सच्चा है, अल्लाह हम में से जो झूठा है उस पे लानत भेज और उसको हलाक कर दे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहल वयाल को लेके मैदान में निकले और ईसाइयों ने मशवरा करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुबाहला करने से बाज आ गए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुलह करके इस शर्त पे कि हम अपने दीन पे रहेंगे और मुसलमानों को हम जिज़िया देते रहेंगे ये चीज़ करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुख्सत हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये वाले वाक़यात, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये वाला वाक़यात, अल्लाह ताला ने इन आयात में इस चीज़ को भी बयान फरमाया है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपको ये सब कुछ बयान कर रहे हैं, आपको तो पहले इस चीज़ का इलम नहीं था ना, ये सब कुछ हमने आपको बयान करके बताया है। और अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया है कि इन्ना हाज़ा लहुल क़ससुल हक़, ये एक वाज़े बयान है, अल्लाह का वाज़े बयान है, इन्ना हाज़ा लहुल क़ससुल हक़ वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाह, और अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, व इन्नल्लाह लहुल अज़ीज़ुल हकीम, और बेशक अल्लाह ताला ही ग़ालिब और हिकमत वाला है। ये चीज़ें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई और फिर अल्लाह ने फरमाया फ़इन तवल्लौ फ़इन्नल्लाह अलीमुम बिल मुफ़सिदीन, अगर लोग इस पे सब कुछ जानने के बावजूद फिर भी नहीं मान रहे हैं तो याद रख लें कि अल्लाह ताला इन फसादियों को, फसाद करने वालों को जानता है। यहाँ पे एक बात समझ लीजिए कि गुज़श्ता आयात में, मुबाहला की आयात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसाइयों के मुकाबल में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ले के मैदान में निकले। अब इससे बहुत से लोगों ने इतराज़ात उठाए हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम अज़वाज मुतहरात बीवियों को नहीं निकले, इसका मतलब अहले बैत सिर्फ़ और सिर्फ़ ये लोग हैं और इन पांच लोगों को अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इन पांचों को बोलते हैं कि ये पंज तन पाक हैं और बाकी सारे के सारे। पंज तन पाक का मतलब ये है, ये फ़ारसी का लफ्ज़ है, पंज तन, तन का माना जिस्म है और तन, तने तनहा जैसे हम कहते हैं तन, तो पंज का माना होता है पांच, पंज तन पाक यानी पांच जिस्म ये पाक हैं।
और बाकी सारे के सारे नापाक हैं। याद रख लें कि यह अकीदा गलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में, तमाम के बारे में अल्लाह ताला का ऐलान कुरान मजीद में मौजूद है। सूरह तौबा में 11वें सिपारे में आ जाएगा कि रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह इन सब से राज़ी हो गया और वो अल्लाह से राज़ी हो गए। ये कहना कि ये पांच हस्तियां तो पाक थीं और नऊज़ बिल्ला बाकी सारे के सारे लोग जो है वो काफिर हो गए थे सहाबा, ये अकीदा इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। इस मौजू पे इंशाअल्लाह ताला तफसील के साथ इंशाअल्लाह सूरत अहज़ाब में जाके बात करेंगे, जब आयात यानी अहले बैत के बारे में आयात आएंगी और इंशाअल्लाह ताला वहाँ जाके इस मौजू पे तफसील से बात होगी। यहाँ सिर्फ इतना बयान करना मकसद है कि याद रख लें कि अल्लाह के नबी सल्लम के सहाबा दीन के पहले मुहाफिज हैं, दीन को पहले नकल करने वाले हैं। हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, आशरा मुबशरा, अहले बैत, ये सारे के सारे लोग वो हैं जिन्होंने दीन को शुरू में नकल किया है। और याद रखें कि हम नज़रिया और अकीदा जो बनाते हैं वो अल्लाह की किताब को सामने रख के बनाना है। जब अल्लाह ने सब के बारे में बग़ैर तफरीक किए हुए रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु बोला है, तो मैं और आप कौन होते हैं कहने वाले फ़लाँ सही था, फ़लाँ गलत था, फ़लाँ ने सही किया, फ़लाँ ने गलत किया। अल्लाह ने मुझसे और आपसे कब्र में जाके ये नहीं पूछना कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पे थे या हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पे थे या हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में नऊज़ बिल्लाह कोई लड़ाई हुई थी, क्या ये एक दूसरे के दुश्मन थे। ये अल्लाह ने हमसे क़यामत वाले दिन सवाल नहीं करने हैं, ना कब्र में करने हैं। उन और इन मौज़ूआत को कुछ लोग उठा के उछाल के अपनी रेटिंग बढ़ाते हैं और ऐसे ऐसे नए से नए चीज़ें ला के अवाम के सामने, मकसद ये होता है कि लोग कुछ लोग हमारे हमायती बन जाएंगे, कुछ लोग मुखालिफ बन जाएंगे। और अवाम उन्नास ऐसी है, अवाम उन्नास आम लोग जो हैं अक्सर हमारे ऐसे हैं कि तमाशबीन है, तमाशा देखना है, बस ये देखना है कि वाह वाह उसने वो बोल दिया, उसने वो बोल दिया। और इस तमाशे के अंदर जो है वो लोग इधर से उधर, उधर से उधर हो रहे होते हैं और बयान करने वाले अपने आप को समझ रहे होते हैं कि हम ना आमने कितना बड़ा जिहाद कर रहे हैं, जिन चीज़ों का ना अल्लाह ने हमारे हमें मुकल्लफ़ बनाया है, ना अल्लाह के रसूल ने हमें मुकल्लफ़ बनाया है। अल्लाह के रसूल ने हमें ये बताया है कि अल्लाह के नबी सल्लम के ये सहाबा जिन्हें अल्लाह ताला ने रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु कहा है, इसको मानना, इसके ऊपर ईमान लाना, ये अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि तुम ये कहो रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। अच्छा, मैं बाज़ दफ़ा एक बात लोगों से पूछता हूँ कि मुझे ये बताएं किसका वालिद फौत हो जाए, हम में से किसी का, तो अक्सर हम कहते हैं कि यार मुर्दों की बुराइयां नहीं करते, मुर्दों की बुराइयां नहीं करते, वो फौत हो गया, वो जाने रब जाने, छोड़े हमें ये कहना कि फलां अच्छा था फलां बुरा था, क्या ज़रूरत है। अगरचे वो अपना वालिद ही क्यों ना हो, अपना करीबी क्यों ना, लोग यानी थोड़ा सा एहतियात करते हैं कि भाई फौत हो गया है, अब इस पे बात करने की कि तुम्हें क्या ज़रूरत है उसकी बुराइयां बयान करने की। लेकिन अफसोस ये है कि अल्लाह के नबी सल्लम के सहाबा, अल्लाह के नबी सल्लम के साथ रहने वाले वो लोग जिन्होंने एक इतनी बड़ी नेकी की हुई है कि मैं और आप सारी ज़िंदगी सजदे में पड़े रहे ना, पैदा होने से लेके मरते वक्त तक, तो उस सहाबी के एक सेकंड की उस नेकी का मुकाबला नहीं कर सकते हैं जो उसने जागते हुए ईमान की हालत में एक सेकंड के लिए नबी रहमत रहमतुल आलमीन के मुबारक चेहरे पे नज़र डाली हुई है। ये सहाबियत का वो मर्तबा है कि मैं और आप सारी ज़िंदगी पड़े रहें सजदे में, लेकिन वो उस एक सेकंड का हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं कि जागते हुए होश में
मुसलमान हो के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे पे जो नज़र डाली है उसका मुकाबला हम नहीं कर सकते। तो इसलिए याद रख लें कि इन बहसों में पढ़ना या ऐसे लोगों को फॉलो करना या ऐसे लोगों की बातें सुनना कि देखो वहाँ हज़रत अली ने ये किया था, वहाँ हज़रत आयशा ने ये किया था, वहाँ हज़रत मुआविया ने ये किया था, वहाँ हज़रत हसन और हुसैन ने ये किया था, वहाँ यजीद ने ये किया था। भाई तुम किस चीज़ के मुकल्लफ़ हो? अल्लाह ताला ने क़यामत वाले दिन ये नहीं पूछना कि बताओ वाक़या करबला सही कौन था गलत कौन था, अल्लाह ने नहीं पूछना है आपसे ना मुझसे पूछना है। यकीनन हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत बहुत बड़ी शहादत है, इस्लाम में बहुत बड़ा अलमिया है, लेकिन जिस अंदाज से उसको उछाला जाता है और वो कुछ बयान किया जाता है इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता है। अच्छा, मैं बाज़ दफ़ा हैरान होता हूँ बात चीज़ें सुन सुन के कि जब ऐसे लोग अपने तकरीरें बयान करते हैं ना, अपनी मजलसें लगाते हैं और वो लगा के बयान करते हैं, ऐसे लगता है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये इतने बड़े मुश्किल कुशा थे कि इतने बड़ी ताकत उनके पास थी, इतना बड़ा रब का क़ुरब था, इतना बड़ा मुकाम था कि नाऊज़ बिल्ला कभी कभी नबी को भी पीछे छोड़ जाते हैं और अली को उससे भी आगे लेके चले जाते हैं, कभी कभी यहाँ तक भी जसारत कर लेते हैं, ताकत की इंतहा। और दूसरी साइड पे क्या होता है कि वो मज़लूम भी इतने थे कि अपने लिए पानी भी नहीं ला सके, वो मज़लूम भी इतने थे कि अपना हक भी नहीं ले सके। यानी एक तरफ ताकत की इंतहा और एक तरफ मज़लूमियत की इंतहा। इसका मतलब नऊज़ बिल्ला एक इंसान के पास ताकत है और वो हाथ नहीं उठा रहा तो क्या नऊज़ बिल्ला वो ड्रामा कर रहा है? या तो कहो कि मज़लूम इतने थे और ताकत नहीं थी, या ताकत नहीं थी मज़लूम कैसे हो। बहरहाल ये सब चीज़ें के अंदर जो मैं बात समझाना चाहता हूँ, एक इस्लाही पॉइंट मेरे और आपके लिए इस्लाह मकसद है। हमें अल्लाह ताला ने इन चीज़ों का नहीं पूछना है, हमें अल्लाह ने ये पूछना है अल्लाह के कुरान को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पे कितना अमल करके आए हैं, क्या अमल किया है, नमाज़ें कितनी पढ़ी हैं, कुरान मजीद पे अमल कितना किया है। और कुरान की ही आयत है रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया और वो अल्लाह से राज़ी हो गए। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत पे वापस आते हैं कि इस मुबाहला के मौके पे लोगों ने बिला वजह उठा ले, वो जी सिर्फ हसन हुसैन को लेके गए हैं, हज़रत अली और फातिमा को ले गए, बीवियों को नहीं ले गए, बाकियों को नहीं ले गए। क्या मतलब बाकी जो अहले बैत में से बीवियाँ तो है ही नहीं है? और ये सबसे बड़ी दलील है। इंशाल्लाह ताला सूरत अहज़ाब में जाके इस पर बात करेंगे। अल्लाह ताला में समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। चलते हैं अपनी आयात की तरफ और ये तसलसल चल रहा है। अल्लाह ताला ईसाइयों को मुखातिब कर रहा है, अहले किताब को। बज़ाहिर खिताब उनको है लेकिन इस्लाही अंदाज से, ताकि क़्यामत आने वाले लोग सारे के सारे कुरान मजीद से अपने लिए हिदायत लें। अल्लाह ताला ने फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल या अहलल किताबी, अल्लाह ने फरमाया, कुल या अहलल किताबी तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्लल्लाह, अल्ला नअबुद इल्लल्लाह वला नत्तखिद बअदुना बअदन अरबाबा मिन दूनिल्लाह वला यत्तखिद बअदुना बअदन अरबाबा मिन दूनिल्लाह फइन तवल्लौ फकूलु शहदु बिअन्ना मुस्लिमून। अल्लाह ताला ने बड़े ही ज़ोर से बयान फरमाया है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए अहले किताब के लोगों, और तुम नहीं मान सकते हो, अगर और कुछ नहीं मानते हो तो चलो आज एक बात को मान लो, आज चलो एक बात को जो है वो मान लो। तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम,
एक ऐसे बात पे हम आके सब जमा हो जाते हैं, एक ऐसी बात पे आके हम सब जमा हो जाते हैं कि जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। कुल या अहल किताबी, फरमा दीजिए ए अहले किताब के लोगों, तआलो आओ एक ऐसे कलीमा की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। एक ही चीज़ है, कम से कम एक एक जो हमारे यहाँ मुश्तरक बात है उसको तो हम समझ लें। और वो क्या है? अल्लाह ने फरमाया अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, अल्लाह नअबुद इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करें। ये तो कम से कम है ना कि अल्लाह एक है। ए ईसाइयों, जब ईसा अलैहिस्सलाम का भी पैगाम ये था, मूसा अलैहिस्सलाम का भी पैगाम ये था, सब नबियों का पैगाम यही था कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। वला नुशरिक बिही शैया, और अल्लाह के साथ हम किसी को शरीक न करें। वला यत्तखिद बअज़ुना बअज़ुन अरबाबा मिन दूनिल्लाह, वला यत्तखिद बअज़ुना बअज़ुन अरबाबा मिन दूनिल्लाह, और हम में से कोई भी अल्लाह के अलावा किसी और को माबूद न बनाए। ये बात कम अज़ कम आओ इसको मान लो, इसी को मानते भी फिरते हैं, इस पे भी नहीं आते हैं। फ़क़ूलु शहदु बिअन्ना मुस्लिमून, तो फिर बता दो इनको कि हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह के मानने वाले हैं। या अहलल किताब लिम तुहाजून फ़ी इब्राहीम, ए अहल किताब के लोगों, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शख्सियत के बारे में क्यों बहस करते हो कि इब्राहीम जो है वह हमारे मनहज पे थे। तारीख़ इंसानियत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक ऐसी शख्सियत है कि जिसको हर आसमानी मज़हब वाले मानते हैं। आसमानी मज़हब, यहूद हैं, नसारा हैं, मुसलमान हैं, जितने भी आसमानी मज़हब वाले हैं वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पेशवा मानते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में यहूद कहते थे वो हमारे हैं, ईसाई कहते हैं हमारे हैं, और मुसलमान कहते हैं नहीं, असल में वो मुसलमान हैं। और यही बात सच है। अल्लाह ने फरमाया या अहल किताबी, अहल किताब लिम तुहाजून फी इब्राहीम, क्यों इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बहस करते हो? ये तुम्हारी तौरात, ये इंजील, ये तो बाद में नाजिल हुई हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो पहले के थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आगे औलाद में जो नबूवत आई है वहाँ आके तौरात इंजील नाजिल हुई है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से तुम पे से पहले गुजर चुके थे। वमा उन्ज़िलत तौरात वल इंजील इल्ला मिन बादी अफला तअक़िलून, क्यों नहीं अक्ल करते हो? हा अंतुम हाजजतुम फीमा लकुम बिही इल्म, और जिन चीज़ों का तुम्हें इलम है उनमें तो बहस करो तो बात समझ आती है। फलिमा तुहाजून फीमा लैस लकुम बिही इल्म, जिन चीज़ों का तुम्हारे पास इलम ही नहीं है उन चीज़ों के अंदर क्यों बहस करते हो? उन चीज़ों के अंदर क्यों बहस करते हो? फलिमा तुहाजून फीमा लैस लकुम बिही इल्म वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला जानता है और तुम्हें नहीं पता है। वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। फिर फरमाया मा काना इब्राहीम यहूदियन वला नसरानियन वलाकिन काना हनीफा मुस्लिमा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ना तो यहूदी हुए ना ही यहूदी थे ना ही नौकी नसरानी थे। मा काना इब्राहीम यहूदियन वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफा मुस्लिमा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम हनीफा मुस्लिमा, एक ऐसे मुसलमान थे जो अल्लाह के लिए यकसू होने वाले थे, जो अल्लाह के लिए जो है वो खालिस होने वाले थे। हनीफन होता है एक साइड पे हो जाना, एक किनारे पे हो जाना, एक किनारे पे हो जाना। तो वो जो किनारा है यानी बाकी सब चीज़ों को छोड़ के साइड पे हो जाना। मुसलमान ऐसे थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सब कुछ कुर्बान कर दिया अपने रब के लिए, सब कुछ अपने रब के लिए कुर्बान कर दिया। वो थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम। फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम वलाकिन कान हनीफा मुस्लिमा वमा काना मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकीन में से नहीं थे, वो मुशरिक नहीं थे। इन इब्राहीम, इन औला नास बे इब्राहीम, अल्लाह ताला ने फरमाया इन औला नास बे इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो करीबी लोग हैं ना, जो उनके मनहज पे उनकी तरीक़े पे चलने वाले जो करीबी लोग हैं,
للذين اتبعوه, وہ لوگ ہیں جو ان کے دستور پہ, ان کے طریقے پہ, ان کی اتباع کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے بچپن میں بتوں سے انکار کیا, آگے بڑے ہوئے تو ایک نمرود بادشاہ دنیا کا سپر پاور اس کے مقابلے میں رب کا پیغام دیا. آگ میں ڈالے گئے تو ایک لفظ بھی رب کے سامنے شکوہ نہیں آیا, اس پہ بھی شکر کیا. پھر اللہ نے کہا اپنا بیٹا جو ہے, اپنی بیوی اور بیٹے کو ایک ایسے علاقے میں چھوڑ کے آ جاؤ جو بیابان ہے, چھوڑ کے آ گئے. جب وہی بیٹا انگلی پکڑ کے چلنے کے برابر ہوا تو کہا جاؤ بیٹے کو ذبح کر دو. سب کچھ پورا کر دیا, جو رب نے بولا اس کو پورا کر دیا. فرمایا ان اول الناس, لوگ ابراہیم علیہ السلام کے قریبی وہ لوگ ہیں جو ان کے طریقے پہ چلنے والے ہیں, جنہوں نے اتباع ان کی. وہذا النبی, اور یہ نبی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. والذین آمنوا, اور جو لوگ ایمان لائے ہیں, یہ لوگ ہیں ابراہیم علیہ السلام پہ ابراہیمی, یہ ہیں ابراہیمی. والذین آمنوا واللہ ولی المؤمنین, اور اللہ تعالیٰ مومنوں کا دوست ہے. وَدَّ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ, اہل کتاب کا ایک یہ گروہ کوشش کرتا ہے کاش کہ تمہیں گمراہ کر دے. وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ, اہل کتاب کے لوگ یہ ساری چیزیں تمہیں تمہارے آگے ڈال کے حقیقت میں وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ کر رہے ہیں, اپنے آپ کو جو ہے گمراہ کر رہے ہیں. وَمَا يَشْعُرُونَ, اور وہ شعور نہیں رکھتے ہیں. فرمایا یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون, اے اہل کتاب کے لوگ کیوں اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ کفر کرتے ہو اور تم اس پہ گواہ بھی ہو. یا اہل الکتاب لما تلبسون الحق بالباطل, اہل کتاب کے لوگوں کیوں حق کو باطل کے ساتھ مکس کرتے ہو اور کیوں حق کو چھپاتے ہو. لما تلبسون الحق بالباطل, حق کو باطل کے ساتھ کیوں ملاتے ہو, کیوں مکس کرتے ہو اس کو, کیوں ایسا کرتے ہو. لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق, اور حق کو کیوں چھپاتے ہو, کس لیے چھپاتے ہو. وانتم تعلمون, اور تم جانتے بھی ہو. اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا تھا کہ یہ امت برائی میں اتنی آگے چلی جائے گی کہ بنی اسرائیل کی طرح وہی حرکتیں کرے گی, وہی گناہ کریں گے جو پہلی بنی اسرائیل کرتے ہوئے گئے ہیں. حذو النعل بالنعل, جیسے جوتی کا ایک پاؤں دوسرے پاؤں کے برابر ہوتا ہے, اسی طرح ہی اسی طرح گناہ کریں گے. ان لوگوں نے تورات میں اپنے احکامات میں حق اور باطل کو مکس کر کے اپنے دین کو برباد کیا. ہمارے اوپر اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے قرآن و حدیث کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے, لیکن لوگوں نے خواہشات کے پیچھے لگ کر حق اور باطل کو مکس کرنے میں کوئی کسر چھوڑی نہیں ہے باقی. لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون, اور تم حق کو چھپاتے اور تم جانتے ہو. وقال الطائفة من اهل الكتاب امنوا بالذي انزل على الذين امنوا وجه النهار واكفروا اخره لعلهم يرجعون, فرمایا اہل کتاب کا ایک گروہ مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے ایک طریقہ اپناتا ہے, اور وہ کہتا ہے صبح پہ ایمان لے کے آؤ اور شام کو ایمان سے پھر جاؤ, تاکہ جو عام لوگ مسلمان ہیں وہ کہیں گے کہ یہ اہل کتاب کے لوگ صاحب علم ہیں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہود اور نصارہ کو حق سمجھا جاتا تھا کیونکہ انہیں اہل علم سمجھا جاتا تھا, ان کے پاس تورات اور انجیل تھی. اور یہ جو مکہ اور مشرکین مکہ اور یہ لوگ مدینہ کے دوسرے عرب لوگ تھے, ان کے ہاں ان کو بڑا سمجھا جاتا تھا علمی لحاظ سے. تو اب وہ کہتے ہیں کہ اے اہل کتاب تم ایک طریقہ استعمال کرو, صبح ایمان لے آؤ اور شام کو جو ہے وہ کافر بن جاؤ, شاید کہ یہ عام مسلمان ہونے والے لوگ باز آ جائیں. فرمایا وقال الطائفة من اهل الكتاب آمنوا بالذي انزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينك, اور آپس میں کہتے ہیں کہ بات نہیں کسی کی ماننی, صرف اسی کی ماننی ہے جو تمہارے دین پہ چلے. ان کو بتا دو قل ان الهدى هدى الله, وہ ہدایت وہ ہے جو اللہ کی ہدایت ہے. اللہ جب کسی کے دل میں دین ڈال دیتا ہے,
किसी के दिल में मोहब्बत डाल देता है नबी रहमत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो फिर दुनिया जहान की ताकतें उसे वो छीन नहीं सकती हैं। इन्नल हुदा हुदल्लाही, हिदायत वो है जो अल्लाह ने दी है। अल्लाह ताला कुल इन्नल हुदा हुदल्लाही अन युती अहदु मिस्ल मा उतीतुम व युहाज्जुकुम बिही इंदा रब्बिकुम कुल इन्नल फज़ल बिदिल्लाही युतीहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फज़ल अज़ीम। और ये लोग ये भी कहा करते थे कि किसी की बात नहीं माननी है, कि ये मत समझो कि जैसे तुम्हें इलम दिया गया है ऐसे ही इन्हीं मुसलमानों को भी दिया गया है, ये मत समझना। अयोतःद मिसलमा ओती तुम, कि तुम्हारी तरह कोई ये मुसलमानों को भी दिया गया है, ऐसा मत समझना, ऐसा तुमने नहीं सुना। या अल्लाह ने फरमाया हाजो कुम बिंदा रब कुम, और ये यहूदी आपस में कहते थे कि अगर तुमने ऐसा कर दिया तो रब के यहाँ जाके तुम्हारे साथ जो है ये हुज्जत कर देंगे मुसलमान। फरमाए को जवाब दे दो कुल इन्नल फ़ज़ल बियदिल्लाह युतीही मन यशा, और फ़ज़ल अल्लाह के पास है, नबुव्वत देना अल्लाह के इख्तियार में है, अल्लाह जिसे चाहे देता है। तुम कौन होते हो अल्लाह के फजल को रोकने वाले, अल्लाह की हिदायत को रोकने वाले? कहते हो कि नबी जो है वह हमारे अलावा उधर क्यों आ गया, अब नबी तो अहले किताब में आना चाहिए। अल्लाह का फजल है, अल्लाह ताला जिसे चाहे देता है। फरमाया कुल इन्नल फज़ल बिदिल्लाह युती मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह ताला वुस्सत वाला इल्म वाला, यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, अल्लाह ताला जिसे चाहता है खालिस करता है। यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, अल्लाह ताला जिसे चाहता है अपनी रहमत के साथ खालिस करता है। अल्लाह ताला जिसे चाहे अपनी रहमत देता है, तुम कौन होते हो पूछने वाले? वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्ल अल अज़ीम, और अल्लाह ताला बहुत बड़े फ़ज़ल वाला है। वमिन अहलिल किताब मन इन तअमनहु बिक़िन्तारिन युद्दीहि इलैक वमिनहुम मन इन तअमनहु बिदीनारिन ला युद्दीहि इलैक इल्ला मा दुमता अलैहि क़ाइमा। अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी है कि अल्लाह ताला पे क़ुरबान जाएँ, अल्लाह ताला जब अपने मुखालिफिन की बात भी करता है तो उनमें से भी अपने मानने वालों को यूं निकाल देता है जैसे हम आटे पे से बाल निकाल लेते हैं। यानी अल्लाह ताला उनमें जो अपने मानने वाले होते हैं उनको भी अल्लाह ताला जो है वो उनके उनका इनकार नहीं करता, या उन्हीं के अंदर उन्हीं के मज़हब पे अगर कुछ लोग अपने अखलाक में अपनी बाकी चीज़ों में सही होते हैं तो अल्लाह उनकी अच्छाई की तरफ भी इशारा कर देता है। वो हमारे दुनिया के यहाँ रवाज है ना कि जब किसी से दुश्मनी होती है ना तो उसकी अच्छाइयाँ भी बुराई बन जाती हैं, और जब किसी के साथ दोस्ती होती है ना तो उसकी बुराइयाँ भी अच्छाइयाँ बन जाती हैं। तो अल्लाह ताला इंसाफ, अल्लाह ताला से बढ़कर कोई इंसाफ करने वाला कोई नहीं है। अल्लाह ने फरमाया कि वमिन अहल किताबी मन इन तअमनहु बिदीनार वमिन अहल किताबी मन इन तअमनहु बिक़िन्तारिन युद्दीहि इलैक, अहल किताब में से कुछ ऐसे लोग हैं कि बहुत बड़ा ख़जाना जाके आप उनके पास रख देना, बहुत बड़े अमानतदार हैं, वो भी आपको वापस लौटा देंगे। वमिन मन इन तअमनहु बिदीनार ला युद्दीहि इलैक इल्ला मा दुमता अलैहि क़ाइमा, कुछ ऐसे हैं जिनके पास एक दिनार भी जाके रख दो ना अमानत का, उसको भी छीनने की कोशिश करेंगे, वो भी नहीं आपको देंगे। आप उनके ऊपर ज़बरदस्ती जाके खड़े हों तो फिर एक अलग बात मिल जाए, वरना वो भी खाने की कोशिश करेंगे। कुछ ऐसे नेक हैं, कुछ ऐसे अच्छे हैं कि बड़े बड़े ख़जाने भी आपको वापस कर देंगे, और कुछ ऐसे हैं जो एक दिनार के ऊपर भी जाके अपना ईमान बेच देंगे। फरमाया ज़ालिक बिअन्नहुम क़ालू लैसा अलैना फ़िल उम्मीयीना सबील, इसलिए कि ये लोग इनमें से जो बुरे हैं वो ये कहते हैं ये जो अरब हमारे अलावा हैं अहले किताब के अलावा अरबी हैं इनको वो उम्मीयीन कहते थे, अनपढ़, उम्मी अनपढ़, कि ये बाकी जो हैं ये सारे के सारे जो हैं ये उम्मी हैं अनपढ़ हैं, इनका मालो जान हमारे लिए हलाल है। कहते थे लैसा अलैना फ़िल उम्मीयीना सबील वयकूलून अलल्लाहिल कज़िब वहुम यालमून, ये बात वो अल्लाह पे झूठ बांधते थे, झूठ बांधते थे और वह जानते भी था कि ये झूठ हैं। भला मन औफा बेअहदी व तका, अल्लाह के यहाँ नजात वाला वो है जो अल्लाह के वादे को पूरा करता है, अल्लाह के साथ किए हुए वादों को पूरा करता है और तकवा इख्तियार करता है। फ़इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुत्तकीन, अल्लाह ताला मुत्तकीन से मोहब्बत करता है। इन्नल्लज़ीना यश्तरूना बेअहदिल्लाहि व अईमानिहिम थमनन क़लीला
أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. إن الذين يشترون بعهد الله جو اللہ تعالیٰ کے وعدوں کو چھوڑ کے اس کے بدلے میں دنیا کا تھوڑا سا فائدہ حاصل کرتے ہیں, اپنے قسموں کے بدلے میں, اپنے وعدوں کے مقابلے میں, اپنے عہد و پیمان چھوڑ کے تھوڑا سا فائدہ لیا اور ادھر پھر گئے. فرمایا ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم, اور اپنی قسم کے مقابلے میں بھی قسم کھائی اللہ کی قسم ایسا نہیں اور ایسا ہی ہے. ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا, تھوڑا سا فائدہ دنیا کے لیتے ہیں نا, اولئك لا خلاق لهم في الاخره, آخرت میں پھر ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا, آخرت میں ان کو پھر کچھ نہیں ملے گا. اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله, اور اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا. وَلَا يَنظُرُ إِلَيْهِمْ, اور نہ ہی اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے انہیں دیکھے گا. وَلَهُمْ عَذَاب وَلَا يَنظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اللہ نے فرمایا وَلَا يُكَلِّمُ اللَّهِ, اللہ نہ ان سے کلام کرے گا. وَلَا يَنظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور نہ ہی اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے انہیں دیکھے گا. وَلَا يُزَكِّيهِمْ, اور نہ انہیں پاک کرے گا, ان کے لیے بہت بڑا دردناک عذاب ہوگا. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بظاہر تو اہل کتاب کو کہا ہے کہ وہ اپنے وعدوں کو پورا نہیں کرتے, اپنی قسمیں توڑ کے باتیں کرتے ہیں, لیکن ہم مسلمان کتنے اپنے اخلاق میں, اپنے معاملات میں کتنا سچ بولتے ہیں, کتنی کہی ہوئی بات پہ پورا اترتے ہیں. بات تو کہتے ہیں کہ ہم ایسا کریں گے, ایسا نہیں کریں گے, لیکن کتنا جو ہے جو ہم اس پہ پورا اترتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ یہ اہل کتاب کے بارے میں یہ آیت نازل فرما کے نصیحت ہمیں بھی کرنا چاہتا ہے کہ اے ایمان والو, تم بھی سچ پہ قائم رہو. ان الصدق ینجی والکذب یہلک, سچائی انسان کو نجات دیتی ہے اور جھوٹا ہونا انسان کو ہلاک کر دیتا ہے, اور انسان جو وعدہ کرے وہ پورا کرے. اچھا, مجھے ایک بات ہے, بڑی ہی بعض دفعہ جب اپنے اسلاف کے بڑوں کے واقعات پڑھتے ہیں تو بعض دفعہ بڑے انوکھے واقعات ہوتے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ اپنے وقت کے بڑے تاجر بھی تھے, بڑے کاروباری بھی تھے, بڑے بزنس مین بھی تھے, حدیث بھی لکھی ہے, حدیث کا کام بہت بڑا کیا ہے, لیکن بہت بڑے بزنس مین بھی تھے. آج کے بزنس مینوں کو یہ جاننا چاہیے کہ امام بخاری رحمہ اللہ بھی بہت بڑے بزنس مین تھے. یہ نہیں ہے کہ بس حدیثیں لکھیں اور بات ختم. ایک دفعہ سامان بیچتے تھے ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں جا کے, سامان آیا امام بخاری کے پاس, اور ایک بندہ آ گیا, کہنے لگا امام بخاری آپ کے پاس جو مال آیا ہے, بہت بڑا کپڑے کا مال آتا تھا بیچتے تھے, آپ کے پاس جو مال آیا ہے یہ مجھے پانچ روپے, اس وقت 5 درہم ہوں گے یا 5 دینار جو بھی ہوں گے, 5 روپے کے اضافے کے ساتھ 5 روپے آپ پروفٹ لے لو فی پیس پہ, اور مجھے چیز بیچ دو. آپ کو جتنے میں چیز پڑی ہے آپ 5 روپے پروفٹ لے لو, مجھے بیچ دو. امام بخاری نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں صبح بتاؤں گا, میں سوچتا ہوں اس کے بارے میں. صبح ہوئی اور ابھی وہ والی پارٹی آئی نہیں ہے, ایک اور پارٹی آ گئی, ایک اور لوگ آ گئے. کہنے لگے امام بخاری آپ کے پاس مال آیا ہے, آپ 10 روپے پروفٹ پہ ہمیں بیچ دو, 10 روپے رکھ لو اور تم ہمیں بیچ دو. امام بخاری نے کہا کہ رات میرے پاس کچھ لوگ آئے تھے اور وہ مجھے 5 روپے پروفٹ دے رہے تھے, تو میں نے رات سونے سے پہلے نیت کر لی تھی دل میں کہ میں صبح ان کو مال دے دوں گا, تو اب چونکہ میں نیت کر چکا ہوں ان کے لیے, اب میں معذرت چاہتا ہوں, آپ لوگوں کو نہیں دے سکتا ہوں. اللہ اکبر. یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے حدیث کے لیے اپنا سارا کا سارا ایسا ذخیرہ امت کو دیا ہے کہ قیامت تک اگر اللہ کی کتاب کو کسی نے جاننا ہے تو اللہ کی کتاب کے بعد اگر کسی کتاب کا مرتبہ ہے تو وہ امام بخاری رحمہ اللہ کی صحیح البخاری کا ہے.
हालांकि ये अभी तय नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी कहा मैंने दिल में सोच लिया था अब नहीं देना चाहता हूँ। तो हम मुसलमान जब किसी से बात कर लें तो कोशिश करें, हम कोशिश भी नहीं करते हैं, करें तो उस बात पे पूरा उतरें। अल्लाह यहूद नसारा के वाक़यात इसलिए बुराई करके उनको आज़ाब का जिक्र करता है कि ए मुसलमानों, ये तुम्हारे लिए एक वार्निंग है, तुम्हें बताना मकसद है कि अल्लाह ताला वादा खिलाफों को इस तरह करके आज़ाब भी दे सकता है। फिर अल्लाह ने फरमाया व इन्ना मिनहुम फरीक़ैन यलवून अलसिनतहुम बिलकिताब लितहसबूहु मिनल किताब। इन अहल किताब में से कुछ ऐसे लोग हैं कि अपनी आयात को इस तरह करके यूं ज़बान को मरोड़ त्रोड़ के पढ़ेंगे ताकि तुम समझो कि शायद ये भी किताब का हिस्सा है, हालांकि वो उनकी किताब का हिस्सा ही नहीं होते। وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اور کہیں گے یہ کلام بھی اللہ کا ہے، وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ اور اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا۔ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ کہتے ہیں اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں، اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں، وَهُمْ يَعْلَمُونَ اور وہ جان رہے ہوتے ہیں۔ मुसलमानों, मुसलमान भी इस मैदान में पीछे नहीं रहे हैं। बाज़ दफ़ा इंसान अपने तासुब में इतना आगे चला जाता है, इतना आँखों पे पर्दा डाल लेता है कि वो कोशिश करता है सीधी बातों को थोड़ा सा उल्ट कर दो। सूरत कहफ़ पे जाएंगे हम इंशाल्लाह, उसकी आखिरी आयत में अल्लाह ताला ने दो टोक लफ्ज़ों में बताया, यानी कोई ऊपर नीचे बात नहीं है। قل انما انا بشر مثلكم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی شخصیت کے بارے میں لوگوں کو بتا دیں کہ آپ ایک بشر ہیں، ایک خلقت کے اعتبار سے، پیدائش کے اعتبار سے آپ انسان ہیں۔ قل انما انا بشر مثلكم، آپ یہ لوگوں کو بتا دیں۔ فرق یہ کہ آپ پہ وحی نازل ہوتی، آپ کا مقام مرتبہ بہت بڑا ہے، لیکن جو خلقت ہے، مخلوقیت ہے، وہ آپ بشر ہیں۔ قل انما انا بشر مثلكم، اور قرآن مجید میں کئی جگہوں پہ یہ مضمون آیا۔ لیکن جب ایک انسان اپنے نظریات میں تعصب کی حد تک چلا جاتا ہے، میں اپنے فرقے کو کیسے چھوڑوں، تو قرآن کی ان آیتوں کے ترجمے میں بھی وہ جیسے کہا نا، اپنی زبانوں کو پھیرتے ہیں تاکہ تم سمجھو اللہ کی کتاب ہے، تو ان کا ترجمہ کرتے وقت کیا کہہ دیتے ہیں؟ قل انما انا بشر مثلكم، فرما دیجئے میں تمہاری طرح بشر ہوں، ظاہری طور پہ، بریکٹ میں ڈال دیا ظاہری طور پہ۔ ترجمہ لکھا قل انما انا بشرون، اور بریکٹ میں لکھ دیا ظاہری طور پہ۔ بھئی ظاہری طور پہ لکھ کے کیا لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں؟ ہم جب کہتے ہیں کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، فرشتوں نے انسان کو سجدہ کیا جو مٹی سے بنا ہے، تو اللہ نے اپنے پیارے نبی کو اشرف المخلوقات میں سے بنانا تھا یا فرشتوں کے نور میں سے بنانا تھا؟ اللہ نے نور سے کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ذات نور ہے، وہ چلتے تھے ان کا سایہ نہیں ہوتا تھا کیونکہ وہ نور تھے۔ او بھائی، انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوق بنایا ہے، آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے سجدہ کروایا ہے، تو جب نبی کی باری آنی تھی پیارے اپنے پیارے نبی کی، تو اس کو انسانوں سے نکال سے کسی دوسری مخلوق سے بنانا تھا۔ وہ انسان کہنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ میرے اور آپ کی طرح ہو گئے، نہیں نہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑی ہستی ہیں، اتنا بڑا مقام ہے کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام ہے اس کائنات میں تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ اللہ نے اپنے لیے رحمت رب العالمین تو نبی کو بتایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، وہ رحمت للعالمین ہیں، لیکن یہ نہیں کہا کہ وہ میری طرح معبود ہیں، وہ میری طرح الہ ہیں۔ تو قرآن مجید کی آیات کو ایسے سمجھیں جیسے اللہ تعالیٰ بیان کر رہا ہے۔ اب جن کے دماغ میں ٹیڑ پن ہوتا ہے، تعصب کی حد ہوتی ہے، وہ اس طرح کی آیات کو یوں جا کے موڑ دیتے ہیں۔
तो यहूद और यहाँ नसारा के बारे में, यहूद अहले किताब के बारे में बताया कि ये लोग ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं कि अब इन मिनहुम लफरीकन यलवून अलसिनतहुम बिल किताब लितहसबूहु मिनल किताब, कुछ ऐसे हैं जो अपनी बात को मरोड़ तरोड़ के किताब इस तरह बयान करेंगे ताकि समझ तुम समझ सको ये अल्लाह की किताब का हिस्सा है, हालांकि वो अल्लाह की किताब का हिस्सा ही नहीं है। अल्लाह की वयकुलूना हुआ मिन इंदिल्लाह, और कहेंगे अल्लाह के बात तरफ से, फरमाया वमा हुआ मिन इंदिल्लाह, वो अल्लाह की तरफ से नहीं है। वयकुलूना अलल्लाहिल कज़िब, अल्लाह पे झूठ बोल रहे हैं, और अल्लाह ताला वयकुलूना अलल्लाहिल कज़िब वहुम यालमून, अल्लाह पे झूठ बोलते हैं और वह अहले किताब तो जानते भी थे, वह अपने झूठ को भी जानते थे कि हम झूठ बोल रहे हैं। लेकिन अफसोस ये है कि इस उम्मत के बहुत सारे नाम नेहाद मुसलमान अपने इस झूठ को झूठ भी नहीं समझते हैं। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। फरमाए मा कान अली बशरिन अन युतियाहुल्लाहुल किताबा वल हुक्म वन नबुव्वा थुम्मा यकूल लिन्नास कूनु इबादा ली मिन दूनिल्लाह। फरमाया किसी बशर के लिए ये लायक नहीं है कि अल्लाह ने उसे किताब दी हो, अल्लाह ने उसे नबूवत और हिकमत अता फरमाई हो, और फिर वो लोगों से आके कहे कि मेरे बंदे बन जाओ। ईसा अलैहिस्सलाम लोगों से कहेंगे अब मैं तुम्हारा इलाह और माबूद बन गया हूँ। फरमाया अल्लाह ताला ऐसे किसी बशर को, अब यहाँ पे देखिए मा कान ली बशरिन, अल्लाह ने बशर बोला नबियों के बारे में, नबियों के बारे में, और लोग कहते हैं अगर आपने नबी को बशर कह दिया तो आप बहुत बड़े गुस्ताख बन गए। भाई किस चीज़ का नाम गुस्ताखी है? मा कान ली बशरिन, नहीं है किसी बशर के लायक कि अल्लाह उसे किताब हिकमत नबूवत अता फरमाए। थुम्मा यकूल लिन्नास, और फिर वो लोगों के अंदर आके कहे कूनु इबादल्ली मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा मेरी इबादत करो। वलाकिन कूनु रब्बानीयीन बिमा कुंतुम तुअल्लिमूनल किताब, लेकिन वो ये कहते हैं रब्बानी बन जाओ, रब वाले बन जाओ, रब्बानी रब की पूजा करने वाले बन जाओ, वो इलाह वो अल्लाह जो तुम्हें पालने वाला है उसके पूजा करने वाले बन जाओ, रब्बानी रब्बानीयीन बन जाओ। बिमा कुंतुम तुअल्लिमून अल किताब व बिमा कुंतुम तदरुसून, कि तुम्हें जिस वजह से किताब सिखाई जाती है, जो तुम्हें पढ़ाया जाता है वो इसी वजह से पढ़ाया जाता है कि रब्बानी बनो। वला यअमुरकुम अन तत्तखिदुल मलाइकता वन नबियीन अरबाबा, और अल्लाह तुम्हें हुक्म ये नहीं देता है कि तुम बना लो फरिश्तों को या नबियों को अल्लाह के अलावा महबूद, अल्लाह ताला ने इस चीज़ का हुक्म नहीं दिया। वला यअमुरकुम अन तत्तखिदुल मलाइकता वन नबियीन अरबाबा अयअमुरकुम बिल कुफ्र बादा इज अंतुम मुस्लिमून, कोई नबी तुम्हें कोई बसर ऐसा हुक्म नहीं दे सकता है कि तुम्हें कुफ्र का हुक्म दे तुम्हें मुसलमान होने के बाद, तुम्हें कुफ्र का हुक्म दे मुसलमान होने के बाद कोई नबी ऐसा नहीं कर सकता। वइज अखद अल्लाहु मीसाक़न नबियीन लमा आतीतुकुम मिन किताबी व हिकमा थुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना क़ाला अक़ररतुम व अख़दतुम अला ज़ालिकुम इसरी قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين واذ قال الله اور یاد رکھو ایک وعدہ اللہ تعالی نے تمام انسانیت سے لیا تھا، تمام انسانوں سے جب اللہ نے پیدا کیا آدم علیہ السلام کو تو اللہ نے پوری انسانیت کی پورے آدم علیہ السلام کی اولاد کی روحوں کو سامنے کر کے کہا تھا الست بربکم، میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا تھا بلا۔ ऐसे ही अल्लाह ताला ने एक वादा नबियों से भी लिया था, एक वादा नबियों को से अलग से भी लिया था। वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबियीना, नबियों से वादा लिया था लमा आतीतुकुम मिन किताबी व हिकमा, कि अल्लाह ने चूँकि तुम्हें किताब दी है, हिकमत और नबूवत दी है, इसकी वजह तुम्हारे ऊपर ये बात लाजिम है कि थुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम, कि तुम्हारी ज़िंदगी में अगर कोई दूसरा रसूल आ जाए, तुम्हारी ज़िंदगी में अगर कोई दूसरा रसूल आ जाए लतुमिनुन्ना बिही, तुम लाजमी उस पर ईमान लाओगे, वलतंसुरुन्ना और तुम उसकी मदद करोगे। और सब ने कहा था अकरर तुम, रब ने कहा था क्या इकरार किया, सब ने कहा था
قال اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين اقررتم واخذتم على ذلك مصري اللہ نے کہا تھا میرے وعدے کو اور میری اس بات کو مان لیا ہے سب نے کہا تھا ہم نے اقرار کیا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين اللہ نے کہا تھا گواہ رہو میں بھی تمہارے ساتھ گواہی دینے والا ہوں یہ اللہ تعالی نے وعدہ سب نبیوں سے لیا تھا تمہاری زندگی میں اگر کوئی نبی آ جائے تو اپنے مذہب کو اپنی نبوت کو چھوڑ کے اس کو ماننا لازم ہے اور سب نبیوں نے اس کا اقرار کیا ہوا ہے پیچھے سیاق و سباق سے اللہ تعالیٰ اس میں یہ بتانا چاہتا ہے کہ اے عیسائیو اگر عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں دوسرے نبی آ جائیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ تو ماننے کے حق عیسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کے جو ہے ان کے اوپر ماننا لازم ہے یہ تو ہر نبی پہ اگر ایک نبی کے بعد کوئی دوسرا نبی آ جائے تو پہلے نبی کو دوسرے نبی کی بات ماننا لازم ہے یہ اللہ کا حکم ہے تمام نبیوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے وعدہ ہے یہ سب نبی پہلے کر کے آئے ہیں تو اگر عیسیٰ علیہ السلام کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے ہیں تو وہ تو بعد والے نبی کا ماننا ان کے اوپر ہے یعنی نبی کے لیے ان کو ماننا لازم ہے تو تم کیوں نہیں مانتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ان آیات کا سیاق و سباق ہے اگرچہ بعض مفسرین نے اس آیت سے یہ معنی بھی لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں سے یہ وعدہ لیا تھا کہ اگر تمہاری زندگی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئیں تو تم سب اپنی نبوت کو چھوڑ کے ان کو مانو گے تم سب اپنی نبوت کو چھوڑ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لاؤ گے اگر تمہاری زندگی میں اگر تمہاری نبوت کی زندگی کے دوران اللہ نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ اے تمام نبیوں اگر تمہیں چونکہ کتاب و حکمت دی گئی ہے تمہاری زندگی میں اگر رسول آ جائے اور اس سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیا گیا جو تمہارے پاس تصدیق کرنے والا ہے تو تم پہ لازم ہے کہ تم اس پہ ایمان لاؤ گے اور اس کی مدد کرو گے سب نے کہا تھا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين یہ دونوں معنی اس آیت سے لیے گئے ہیں اور دونوں ہی صحیح ہیں ہو سکتا ہے دونوں ہی باتیں ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زندگی میں آ جائیں تو اس کا بھی مطلب یہی ہے کہ ایک نبی کے ہوتے ہوئے دوسرا نبی آ گیا ہے تو بہرحال دونوں چیزیں ایک ہی مفہوم کی طرف واپس آتی ہیں آگے اللہ نے فرمایا فمن تولى بعد ذلك اس کے بعد بھی اگر کوئی پھر گیا فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ تو وہ فرمایا وہ فاسق ہوں گے پھر اللہ نے فرمایا اَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ اللہ کے اس دین کے علاوہ کس دین کو اور کو چاہتے ہو اللہ کے اس دین اسلام کے علاوہ کس اور دین کو چاہ رہے ہو اس جس دین کو تم چاہ رہے ہو غلط ہے اَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا اللہ کے لیے ہی زمین و آسمان کی ہر چیز اسی کے آگے جھکی ہوئی ہے اسی کے آگے مسلمان ہے اسی کے تابع ہے زمین و آسمان کی ہر چیز طَوْعًا وَكَرْهًا خوشی سے یا ناخوشی سے ہر چیز اسی کے اللہ کے تابع ہے اس کو چھوڑ کے کہاں جاتے ہو کہاں پھر رہے ہو اس سب کچھ کو چھوڑ کے اللہ تعالیٰ کا دین اللہ تعالیٰ کے لیے احکامات مان لو اس کو چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا كَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ اور اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے یہ وہ آیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ شروع کی یہ آیات اس وقت نازل ہوئی تھی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ سن 9 ہجری میں عیسائیوں کا ایک وفد نصارہ کا ایک وفد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نجران کے علاقے سے یمن کا علاقہ نجران ہے وہاں کے علاقے سے بحث کرنے کے لیے آیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے یہ شروع کی آیات ان کو نازل کر کے سنائی گئی تھی اور پھر وہ نہ مانے تو مباہلہ کا حکم آیا وہ بھی وہ ماننے سے انہوں نے مباہلہ کرنے سے بھی انکار کر دیا کہ کہیں یہ نبی سچا ہوا تو ہمارے اوپر عذاب نہ آ جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلح کر لی تھی اور جزیہ دینے پہ تیار ہو گئے تھے جزیہ یہ ہوتا ہے کسی نے ٹیکس میں پوچھا تھا کہ جزیہ ہوتا ہے کہ بھئی آپ اپنے دین پہ رہو
हुकूमत तुम्हारे ऊपर हम करेंगे, हुकूमत हम करेंगे और तुम्हें इंसाफ देंगे, तुम्हारे माल तुम्हारी इज्जतों की हिफाजत करेंगे, उसके बदले तुम हमें सालाना तौर पे ये टैक्स दोगे। वो टैक्स होता है लेकिन इस्लाम उसको जिज़िया बोलता है, लेकिन उस जिज़िया में वो गैर मुसलमों से लिया जाता है, मुसलमानों से नहीं लिया जाता, क्योंकि इस्लामी हुकूमत होती है और इस्लामी हुकूमत के अंदर उनके हकूक़ की हिफाजत की जाती है। और हम मुसलमान इंसानियत के होते हुए उनके पूरे के पूरे हिफाजत की जाती है, उनके दीन के, उनके माबद खानों की, उनके सारी चीज़ों की हिफाजत करेंगे। लेकिन मुसलमानों को तुम्हें सालाना टैक्स देना पड़ता है, चूँकि इस्लाम के अंदर अदल और इंसाफ तुम्हारे साथ पूरा पूरा किया जाएगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो इस बात पे तैयार हो गए और मुबाहला नहीं किया था। ये आयात उस वक्त नाजिल हुई थी। अब आगे अल्लाह ताला ईमान वालों से कहता है, कुल आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला अलैना वमा उन्ज़िला अला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब व अस्बात वमा उतिया मूसा व ईसा व नबियून मिन रब्बिहिम ला नुफर्रिकु बैना अहद मिनहुम व नहनु लहु मुस्लिमून। फरमाया, कुल आप कह दीजिए, ईमान लाए हम अल्लाह पे, ईमान लाए हम अल्लाह पे, और जो कुछ नाजिल किया है अल्लाह ने हमारी तरफ, जो कुछ नाजिल किया इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे, इस्माईल अलैहिस्सलाम पे, इसहाक अलैहिस्सलाम पे, याकूब अलैहिस्सलाम पे, असबा और उनकी औलाद पे, और जो कुछ दिए गए मूसा अलैहिस्सलाम, जो कुछ दिए गए ईसा अलैहिस्सलाम, सबको हम मानते हैं, वन नबियों और जो कुछ नबी दिए गए अपने रब की तरफ से बाकी अंबिया, ला नुफर्रिकु बैना अहद मिनहुम, हम किसी के दरमियान में कोई फ़र्क नहीं करते हैं, व नहनु लहु मुस्लिमून, और हम अल्लाह के लिए मुसलमान हैं। यहाँ पे एक बात मैं समझाना चाहता हूँ। हमारे यहाँ उमूमी तौर पे एक बात बोली जाती है कि हम मुसलमान क़ुरान को मानते हैं और हम तौरात और इंजील को या मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को इजमाली तौर पे मानते हैं, तफसील के साथ नहीं मानते। यानी उनके यहाँ अगर कोई तहारत के मसाइल थे, अगर उनके यहाँ कोई और मसले, वो हम नहीं मानते हैं। हम मानते हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी शरीयत को। उनकी शरीयत को हम एक इजमाली तौर पे मानेंगे कि वो उनका दीन अपने दौर में सही था या उनकी किताबें तौरात और इंजील अपने दौर में सही थी, बस। ये एक उमूमी बात, आम नज़रिया हमारे मुसलमान में पाया जाता है। लेकिन याद रख लें कि वल्लाहु आलम ये सही नहीं है। सही बात यह है कि अल्लाह ताला ने जो बार बार कहा है कि जो कुछ नाजिल किया गया आप पे, जो कुछ नाजिल किया गया पहले, जो कुछ इन नबियों पर नाजिल हुआ, इसका तकाजा हमसे ये है कि हम पहली तमाम शरीयतों को मिन व अन पूरी तरह मानते हैं, पूरी तरह उनकी जुज़ियात भी, उनकी जुज़वी चीज़ें भी हम मानते हैं। उनकी शरीयत हमारे लिए भी शरीयत है। जो आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत थी वो हमारे लिए भी शरीयत है। जो इब्राहिम, जो नूह अलैहिस्सलाम की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, जो उनकी शरीयत थी वो हमारे लिए भी शरीयत है। जो मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के हुक्म थे वो हमारे लिए भी ऑर्डर हैं। जो ईसा अलैहिस्सलाम के ऑर्डर थे वो हमारे लिए भी ऑर्डर हैं। वो सब कुछ हमारे लिए मानना ज़रूरी है कि जो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को तरीके बताए थे, इस तरह करके तुमने तहारत करनी है, इस तरीके से तुमने फलां काम करने, वो हमारे लिए भी शरीयत का हुक्म रखते हैं। अल्लाह ने कितनी दफ़ा कहा, वत्तबिउ मिल्लत इब्राहीम हनीफा, मिल्लत इब्राहिमी की पैरवी करो, मिल्लत इब्राहिमी की पैरवी करो। तो हमें सब कुछ वो मानना है जो उनकी शरीयत में था, लेकिन दो शर्तों के साथ, दो कैदों के साथ और दो शर्तों के साथ। पहली शर्त यह है कि हमें कन्फर्म पता चल जाए कि उनकी शरीयत में यह मसला यूं था, और उसका रास्ता हमें बताने का सिर्फ दो ही रास्ते हैं। अल्लाह हमें बता दे कि उनकी शरीयत में यह था, या हमारा रसूल बता दे कि उनकी शरीयत में यह था। क्योंकि इसके अलावा के जो ज़रिए हैं
ये जो अहले किताब के पास अपनी किताबें हैं सब कुछ, इसमें तो रद्दबदल किया हुआ है, ये तो तहरीफ शुदा है सारी के सारी। इसके अंदर तो बहुत सी चीज़ें उन्होंने अपनी मर्ज़ी के डाल दिए हैं। अभी तक उनको किताब मुक़दस की असल लैंग्वेज का नहीं पता है कौन सी थी, इब्रानी थी, सुरियानी थी, कौन सी जबान थी। तर्जमे से तर्जमा, तर्जमे से तर्जमा, तर्जमे से तर्जमा चलता हुआ जा रहा है। तो हमें अल्लाह ने बता दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में ये था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में ये था, तो हमारे लिए भी हुक्म है। यानी उनकी शरीयत हमारे लिए भी शरीयत है कि वो हमें सही जरिए से पहुंच जाए, और जरिया सिर्फ हमारे पास ये है, अल्लाह बता दे, अल्लाह का रसूल बता दे। और दूसरा, दूसरी शर्त यह है कि हमारी शरीयत ने उनके उस हुक्म को मनसूख ना किया हो, बदला ना हो, चेंज ना किया हो। बस दो शर्तें अगर पूरी हो जाएं तो उनकी शरीयत हमारे लिए भी शरीयत है। मैं एक मिसाल दे के अपनी बात को समझाता हूँ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने सहीहुल बुखारी में अपनी एक गुसल के अबवाब में एक बाब कायम किया है, बाबुल गुस्ल उरियानन। ये मफहूम है कि इंसान जब चार दीवारी में मौजूद है, यानी जब इंसान तन्हाई में है, जब उसको कोई नहीं देख रहा, तो अपने सारे कपड़े उतार के गुसल कर सकता है, जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है। जब इंसान अलहदगी में हो, जब उसे कोई नहीं देख रहा है, जैसे आजकल बाथरूम में होते हैं, तो अपने सारे कपड़े उतार के गुसल कर सकता है। वहाँ पे सतर इंसान का खुला होता है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। अब दलील क्या लेके आए हैं भाई इस मसले की? दलील क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में लोग एक दूसरे के सामने अपने कपड़े उतार दिया करते थे, नंगे हो लेते थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम हमेशा कपड़े पहन रखते थे। लोगों ने कहा इसके जिस्म में कोई नक्स है, इसके जिस्म में कोई ना कोई बीमारी है, इसीलिए ये अपने कपड़े नहीं हमारे सामने उतारता। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को इस ऐब से, इस तोहमत से पाक करना चाहा। तो एक दफ़ा मूसा अलैहिस्सलाम अलहदा कहीं चश्मे पे नहाने के लिए गए, किसी साइड पे जहाँ कोई लोग नहीं थे, वहाँ पे नहाने लगे तो अपने सारे कपड़े उतार के एक पत्थर के ऊपर रख दिए और नहाने लगे। नहा लिया तो कपड़े लेने लगे तो पत्थर कपड़े लेके भाग पड़ा। अब पत्थर कपड़े लेके भागे जा रहा है और मूसा अलैहिस्सलाम उसके पीछे हैं। वो पत्थर आगे, मूसा अलैहिस्सलाम पीछे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कुछ भी नहीं पहना हुआ तो पत्थर वहाँ जाके खड़ा हो गया जहाँ कौम के सारे लोग बैठे हुए थे। उन्होंने जब मूसा अलैहिस्सलाम को इस हालत में देखा कि कुछ नहीं पहना, उन्होंने कहा ओ ये तो हमारी तरह ही इंसान है, इनका तो जिस्म पूरा है, कोई नक्स नहीं है, कोई चीज़ इनमें कमी नहीं है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कपड़े लेके पहने और उस पत्थर को जो लाठी से मारा। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तकूनु कल्लज़ीना आज़ो मूसा फबर्राहुल्लाहु मिम्मा क़ालू। ऐ ईमान वालो तुम भी उस तरह ना होना कि कौम वालों ने मूसा इस्लाम पे तोहमत लगाई थी, अल्लाह ने उनको बरी कर दिया था। तो ये वाक़िया इमाम बुखारी ने बयान किया है नबी सल्लम की ज़बान से कि अल्लाह के नबी सल्लम ने सुनाया था और ये किताब में नकल किया। अब ये वाक़िया तो मूसा इस्लाम के दौर का है और इमाम बुखारी उस पर बाब काम कर रहे हैं कि इंसान के लिए, हमारे लिए, मुहम्मदी उम्मत मुहम्मदिया के लिए किसी अलहदा जगह में गुसल करना जायज़ है सारे कपड़े उतार के। अब ये वाक़या तो उस उम्मत का है, लेकिन चूँकि बताने वाले नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको चेंज नहीं किया है, बदला नहीं है, यही नहीं कहा कि हमारी अब शरीयत में ये जायज़ नहीं है, बस अल्लाह के नबी सल्लम ने वाकया बयान किया है। तो पहली उम्मत का वो मसला हमारे लिए भी मसला है, पहली शरीयत का वो हुक्म हमारे लिए भी शरीयत है। तो पहली उम्मतों के, पहली शरीयतों के सारे मसाइल, सारे अहकाम जुज़वी तौर पे अल्लाह ने कहा मा उनसिला व मा उनसिला अला इब्राहिम व इसमें, यानी वमा उनसिला अलैना वमा उनसिला मिन कबल, जो कुछ नाजिल हुआ हम पे, जो कुछ नाजिल हुआ पहले, हम उसको जुज़वी तौर पे भी मानते हैं, यानी एक एक छोटे छोटे पॉइंट को भी मानते हैं, बस दो शर्तों के साथ कि वो हम तक सही सनद से पहुंच जाए। और सही सनद से पहुंचने का सिर्फ ये ज़रिया है कि अल्लाह बता दे या अल्लाह का रसूल बता दे।
یہ ہے صحیح ذریعہ، اور ہماری شریعت نے اس کو منسوخ نہ کیا ہو تو پہلی امتوں کے احکامات ہمارے لیے بھی احکامات ہیں، جس طرح کہ میں نے ایک مثال دے کے سمجھایا ہے. بہرحال اس آیت میں اللہ نے فرمایا، اے ایمان والو تم یہ کہو، آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط، ہم ایمان لائے اللہ پہ اور جو کچھ نازل کیا ہے ہماری طرف، اور جو کچھ نازل کیا ابراہیم پہ، اسماعیل پہ، اسحاق پہ، یعقوب پہ، ان کی اولاد پہ، اور جو کچھ دیا گیا موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور نبی اپنے رب کی طرف سے، سب پہ ہم ایمان لاتے ہیں. لا نفرق بین احد منہم، ہم کسی کے درمیان کوئی فرق نہیں کرتے ہیں. ونحن له مسلمون، اور ہم اللہ کے لیے مسلمان ہونے والے ہیں. پھر اللہ نے فرمایا، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام کے علاوہ کوئی دین اور چاہے گا، جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین چاہے گا، اس سے ہرگز قبول نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک سب کو جو اللہ تعالیٰ نے دین دیا ہے، اس دین کا نام اسلام ہی ہے. آگے چل کے سورۃ انبیاء میں آئے گا، ہُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا، پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نام مسلمان ہی تھا، مسلمان پہلے بھی بعد میں بھی. اب اللہ کا یہ دین بن گیا ہے اصل اسلام. اب یہ دین اسلام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں، اگر اس دین کے علاوہ کوئی اور دین کسی نے چاہا، اس وقت جب ہماری طرف ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر موسیٰ علیہ السلام کی شریعت بھی آ جائے تو اسے بھی اللہ اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں تصدیق ہونا لازم ہے. ان کی طرف سے آنا اور ان کی طرف سے منسوخ نہ ہونے کی شرط لازم ہے. اس کے بغیر کوئی دین قابل قبول نہیں. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلْ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور وہ آخرت میں خسارہ پانے والے میں سے ہوگا. كيف يهدي الله قوما بعد ايمانهم، اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو کیسے ہدایت دے جو ایمان لانے کے بعد کفر میں چلے گئے. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق، اور رسول کے حق ہونے کی گواہی دے دی، اور رسول کے حق ہونے کی گواہی ہو گئی، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کیسے ہدایت دے. وجاءهم البينات، واضح دلال آئے. واللہ لا يهدي القوم الظالمين، اللہ تعالیٰ ظالم قوم کو کبھی ہدایت نہیں دیتا ہے. اولئك جزاؤهم ان عليهم لعنة الله، ایسے لوگوں کی جزا کیا ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کے ہاں اللہ کی لعنت ہے ان پر، اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی لعنت ہے، والملائکہ اور فرشتوں کی لعنت ہے، والناس اجمعین اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. خالدین فیہا، اپنے نبی کو ماننے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا ہے تو جزا کیا ہے، سزا کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے لعنت ہے، الفرشتوں کی لعنت ہے، تمام لوگوں کی لعنت ہے. خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اس جہنم میں. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون، نہ ہی کوئی عذاب ہلکا ہوگا، نہ ہی کوئی مہلت دی جائے گی. الا الذين تابوا، ہاں جنہوں نے توبہ کر لی ابھی مرنے سے پہلے. الا الذين تابوا من بعد ذلك، اور صرف توبہ کافی نہیں ہے میرے بھائی اور میری بہن، صرف توبہ کافی نہیں ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں، یہ کافی چیز نہیں ہے. رمضان میں آ کے رسمی طور پہ ہم رب سے کہتے ہیں اللہ ہمیں معاف فرما دے، دوسروں سے کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کرو اللہ ہمیں معاف فرما دے، یہ رسمی توبہ نہیں چاہیے. الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا، اور اپنی اصلاح کر لیں، اپنی توبہ کے بعد اپنے آپ کو صحیح کر لیں. کہتے ہیں کہ توبہ کے قبول کرنے کا، توبہ کے قبول ہونے کی سامنے نشانی کیا ہے؟ کہ انسان اس گناہ سے بچ جاتا ہے، انسان اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے، انسان اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے انسان اس گناہ کو چھوڑ دیتا ہے یہ اس انسان کے توبہ کے قبول ہونے کی نشانی ہوتی. ہم لوگ رمضان میں کہیں اللہ ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہماری توبہ، اور رمضان کے بعد وہی گناہ کر رہے ہیں.
फरमाया इल्ला लज़ीना ताबू मिन बाद ज़ालिका व अस्लहू, तौबा की और अपनी इस्लाह कर ली, अपने आप को सीधे रास्ते पे चला दिया। फ़इन्नल्लाहा गफूर रहीम, अल्लाह ताला ऐसे लोगों के लिए गफूर रहीम है। इन्नल लज़ीना कफरू बाद ईमानहिम थुम्मा इज़दादू कुफ्रन लन तुक़बल तौबतुहुम, जिन्होंने कुफर किया ईमान लाने के बाद भी अगर कुफर किया तो उनके कुफर में बढ़ गए, अल्लाह उनके तौबा कभी कबूल नहीं करेगा। और वह उलाइका हुम ज़ालून, और वो लोग हैं जो असल ज़ालून हैं, जो गुमराह हैं, जिनके रास्ते से पनह मांगी गई है, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालीन। फरमाया इन्नल लज़ीना कफरू वमातू वहुम कुफ्फार, जिन्होंने कुफर किया और कुफर की हालत में उन्हें मौत आ गई, जिन्होंने कुफर किया और कुफर की हालत में ही उन्हें जो है वो मौत आ गई। फलन युक़बल मिन अहदिहिम मिलुल अर्ज़ ज़हबा, ज़मीन के भराव के बक़दर, जितनी बड़ी ज़मीन है इतना ज़्यादा वो सोना भी ले के आ जाए और अपने बदले में उसको फ़िदिये में देना चाहें, मेरी तरफ से इतना सोना ले लो और मुझे छोड़ दो, तो वो भी नहीं कबूल किया जाएगा। फ़लन युक़बल मिन अहदिहिम मिलुल अर्ज़ ज़हबन वलव इफ्तदा बिही उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। वमा लहुम मिन नासिरीन, और फरमाया कोई मददगार उनके लिए नहीं होगा। वमा लहुम मिन नासिरीन, और उनके लिए कोई मददगार नहीं होगा। ये अल्लाह ताला आयात हैं जिनमें अल्लाह ताला नसीहत भी कर रहा है अहले किताब को, उनकी औकात भी बताई जा रही है, उनके एतराज़ात के जवाब भी दिए जा रहे हैं, अल्लाह ताला मुसलमानों को भी सही चीज़ बता रहा है। ये अंदाज़ और ये तरीक़ा किसी इंसान के लिए आजिज़ है कि अल्लाह के इस कलाम की तरह इतना बना के दिखा दे। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया लन तनालु अल-बिर्रा हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून वमा तुन्फिकु मिन शैइन फइन्नल्लाहा बिही अलीम। अल्लाह ने फरमाया लन तनालु अल-बिर्रा, तुम असल नेकी है मुसलमानों, उस असल जो बहुत बड़ा मुकाम और दर्जा है ना, उसके पाने के लिए तुम्हें कुछ अपना कुर्बान करना होता है। हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून, यहाँ तक कि ऐसी चीज़ ना खर्च कर लो जिससे तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार है। इंसान अपनी अच्छी चीज़ें रब के सामने दे, जिस चीज़ पे इंसान को बहुत ज़्यादा लगाव होता है ना, वो चीज़ भी रब के सामने खर्च करके देख, फिर पता चलेगा कि रब के साथ दिल कैसे लगता है। लन तनालुल बिर्रा, नेकी का कमाल, नेकी का दर्जा उस वक्त तक हासिल नहीं होता जब तक कि इंसान अपनी पसंदीदा चीज़ भी अल्लाह के रास्ते में ना खर्च करे, वो खर्च करे तो तभी मुकाम मिलता है। वमा तुन्फिकु मिन शैइन, लेकिन जो कुछ भी तुम खर्च करते हो, फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम, अल्लाह उसे खूब जानता है, अल्लाह ताला खूब जानता है, अल्लाह ताला से कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। तुम थोड़ा देते हो, ज़्यादा देते हो, अल्लाह को सबको पता है, अल्लाह ताला से कोई चीज़ पोशीदा नहीं है। लेकिन इंसान अगर बहुत बड़ा दर्जा लेना चाहता है ना, बहुत बड़ा, तो फिर उसे अपनी वो भी बड़ी बड़ी चीज़ें भी देना पड़ती हैं जो उसे बहुत ज़्यादा पसंदीदा होती हैं। ये आयत नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ये फरमाया कि ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक बहुत बड़ा बाग है मदीना का बेरुहा। अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया कि मेरे पास बहुत बड़ा बाग है, और ये हसीयत में बाकी सहाबा से बड़े मालदार थे, बहुत बड़ी जागीर थी, बड़ी जायदाद थी, बड़ी जायदाद थी उनके पास, बहुत बड़ी जायदाद थी जिसमें ये बाग था बेरुहा। नबी सल्लम कभी कभी दिन में जाके इस बाग के अंदर आराम किया करते थे, वहाँ का ठंडा पानी की पिया करते थे। जब ये आयत नाजिल हुई तो अबू तलहा अंसारी नबी सल्लम के पास आए और कहने लगे अल्लाह के नबी सल्लम, अल्लाह ताला कहता है तुम अपनी पसंदीदा चीज़ें खर्च करो, तो मैं ये बाग जो है वो पूरा का पूरा अल्लाह के लिए देना चाहता हूँ।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाखिन बाखिन खुशी का फरमाए, इतनी बड़ी चीज़ अल्लाह के रास्ते में दे रहे हो, ये तो बहुत बड़ी चीज़ है। फरमाए मैं अल्लाह ताला से वो नेकी का कमाल दर्जा लेना चाहता हूँ, वो बड़ा दर्जा लेना चाहता हूँ जो अल्लाह ने फरमाया लन तनालु बिर्रा हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून। फरमाया अबू तलहा ये बहुत बड़ी अजीम चीज़ है, अल्लाह के लिए देना चाहते हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है, और फिर उस बाग को अबू तलहा अंसारी के रिश्तेदारों में ही तकसीम करा दिया, ये इस रिश्तेदार को दे दो, ये इस रिश्तेदार को दे दो, ये इसको दे दो, अल्लाह के लिए सबको दे दिया। तो याद रखें कि इंसान अल्लाह ताला के लिए जितनी बड़ी चीज़ देता है ना, जितना बड़ा काम देता है, अल्लाह ताला के यहाँ अजर व सवाब भी उतना ही बड़ा होता है। हम देखते हैं हम अरबों के यहाँ एक जो है ना जो शराब थी ना, जो पीछे सूरह बकरा में आया ना कि इसमें बड़े फ़ायदे भी हैं, उनमें से ये भी बड़ा फ़ायदा होता था जो अरबों के यहाँ समझा जाता था शराब का, कि इंसान नशे में आके अपना सब कुछ उड़ा देता है दूसरों पे, वैसे तो देता नहीं है, तो अरब जो है वो इसको पी के अपना सारा कुछ माल उठा के दूसरों को दे देते थे। तो एक अरब कौम ऐसी कौम है कि अगर ये कौम अच्छाई की तरफ जाए ना, नेकी की तरफ, तो इंतहा कर देती है, और अगर बुराई की तरफ जाए तो तब भी इंतहा कर देती है। असल जिसे कहा जाता है ना इंतहा पसंद, वो अरब कौम है कि नेकी की तरफ गए तब भी इंतहा कर देते हैं। मैं और आप जितने नेक बन जाए ना, जो एक अरबी नेक बनते हैं, जो उनके सखी और उनके उलमा बनते हैं, बहुत अल्लाह ताला ने उन्हें तकवा दिया होता है, अल्लाह ताला उनको बहुत बड़ा मुकाम देता है। और जब बुराई की तरफ जाएं तो तब भी इंतहा हो जाती है। और हम लोग क्या हैं, नेकी करनी है तो वह भी सोच सोच के कदम रखना है, और बुराई करनी है तो वह भी डर डर के जाना है, ना इधर पूरा ना उधर पूरा। तो अल्लाह ताला ने बरअल आयत पे चल रहे हैं, अल्लाह ने फरमाया लन तनालु बिर्रा हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून, उस वक़्त तक तुम नेकी की इंतहा को नहीं पहुँचोगे जब तक कि अपनी महबूब तरीन चीज़ें अल्लाह के रास्ते में ना दो। जो इंसान को ज़्यादा महबूब चीज़ें होती हैं, इसका मतलब ये नहीं कि इंसान जाके अपना घर सारा कुछ निकाल के दे दे और उसका जो है वो, हाँ इंसान के पास अगर ये है इंसान अल्लाह के रास्ते में दे के, इंसान को ऐसा नहीं होना चाहिए कि अल्लाह के रास्ते में दे के फिर दूसरों से मांगने के लिए चल पड़े। मतलब यह है कि इंसान के पास अगर कोई ऐसी चीज़ है कि इंसान उसको बड़ी चीज़ को अल्लाह के रास्ते में दे सकता है तो देना चाहिए, और डरना नहीं चाहिए, अल्लाह ताला उसका बहुत बड़ा मुआवजा इंसान को देगा। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया कुल्लु ताम कान हिल्लल लिबनी इसराइल इल्ला मा हर्रम इसराइल अला नफ्सी। अब साथ साथ अल्लाह ताला जब नसीहतें देता है तो साथ साथ उनके एतराज़ात का जवाब भी होता है। कुल्लु ताम कान हिल्लल लिबनी इसराइल, उनका अहले किताब का एक एतराज़ भी था कि तुम कहते हो कि हम इब्राहिमी मिल्लत पे चलते हैं, तो उनके तो मिल्लत में, उनके तो दीन के अंदर ये जो ऊँट का गोश्त है ये तो हलाल नहीं था और तुम खाते हो। तो अल्लाह ताला ने उसका भी जवाब दिया यहाँ पे, फरमाया कुल्लु ताम कान हिल्लल लिबनी इसराइल, ये जो हैं सारे के सारे खाने बनी इसराइल के लिए हलाल थे। इल्ला मा हर्रम इसराइल अला नफ्सी, हाँ एक कुछ ऐसी चीज़ें भी थीं जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने आप पे ख़ुद जो है उनको रोका था, ख़ुद उनको जो है वो नहीं खाती, शायद उनकी नज़र थी या कोई मन्नत मानी थी या कुछ ऐसा था, ऐसा नहीं था कि बनी इसराइल पे कुछ चीज़ें हराम की थी। इल्ला मा हर्रम इसराइल अला नफ्सी, कुछ चीज़ें थी जो उन्होंने ख़ुद अपनी तरफ से जो है अपने ऊपर जो है उनको उनको मना किया था। फरमाए इल्ला मा हर्रम इसराइल अला नफ्सी मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल तौरा, वो भी तौरात नाजल होने से पहले की बातें हैं, वो भी तौरात से पहले की हैं, आओ तौरात निकाल के दिखाओ। कुल फ़अतु बित्तौरात फ़तलुहा इन कुंतुम सादिकीन, आओ दिखाओ तौरात, अगर तुम सच्चे हो तो दिखाओ इस तौरात को। कुल फ़अतु बित्तौरात फ़तलुहा, ए लाओ, फरमाया कोई तौरात तुम्हारे पास है तो ला के दिखाओ।
قُلْ فَأْتُ بِالتَّوْرَاتِ فَتْلُوهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, لاؤ تورات کو پڑھ کے دکھاؤ, اگر اس میں کہیں حکم ہے کہ اللہ نے اونٹ کا گوشت کھانے سے منع کیا ہے تو لا کے دکھاؤ. فَمَنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ مِن بَعْدِ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, فرمایا جو اللہ پہ جھوٹ باندھتا ہے, جو اللہ کی طرف جھوٹ بنا کے منسوب کرتا ہے, اس سب کچھ کے بعد فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, تو وہ ظالم ہے. قُلْ صَدَقَ اللَّهُ فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا, فرمایا او لوگو قُلْ صَدَقَ اللَّهُ, فرما دیجئے جو اللہ نے کہا ہے وہ سچ کہا ہے. قُلْ صَدَقَ اللَّهُ, اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے سچ کہا ہے. صدق اللہ صدق اللہ صدق اللہ. یہاں پہ ضمناً ایک بات بتا دوں کہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ جب تلاوت کرتے ہیں یا بڑے بڑے قاری تلاوت کر رہے ہوتے ہیں تو تلاوت کرنے کے بعد پڑھتے ہیں صدق اللہ العظیم صدق اللہ العظیم, فرم اس طرح کر کے یا کچھ اور بھی ساتھ ملا لیتے ہیں. ایک بات نوٹ کر لیں کہ تلاوت کے شروع میں کبھی کبھی جذبات میں آ کے اللہ کے کلام کو سننے کے بعد کہتا ہے صدق اللہ, جو اللہ نے بولا ہے وہ سچ بولا ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس کو ایک طریقہ بنا لینا, اس کو ایک طریقہ بنا لینا کہ ہر تلاوت کے آخر میں صدق اللہ العظیم صدق اللہ العظیم یہ پڑھنا, یہ جائز نہیں ہے. اللہ اکبر. جی میری آواز ان شاء اللہ تعالیٰ سب تک پہنچ رہی ہوگی, میری آواز ان شاء اللہ تعالیٰ سب تک پہنچ رہی ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر. جی میری آواز اگر پہنچ رہی ہو تو پلیز بتا دیجئے گا. تو بہرحال میں بات یہ کر رہا تھا, میں بات یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قل صدق اللہ قل صدق اللہ. جی میری آواز اگر پہنچ رہی ہو پلیز تو بتا دیجئے گا. جو لوگ مکسر پہ موجود ہیں یا جو لوگ یوٹیوب پہ موجود ہیں, میری آواز پہنچ رہی ہے. جی بہرحال میں بتا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قل صدق اللہ, سچ کہا اللہ تعالیٰ نے. تو صدق اللہ جو میں بات کی ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ صدق اللہ, ویسے انسان کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کے کلام کے بعد بول دیتا ہے تو جائز ہے, جائز ہے. لیکن اس کے لیے کوئی ایک مستقل سنت بنانا, کوئی طریقہ بنانا, کوئی تلاوت کا حصہ کہنا کہ کہیں بھی تلاوت سنائی ہے تو آخر میں صدق اللہ العظیم, اس طرح کچھ کہنا یا اس کے ساتھ کچھ اور بھی اضافہ کر دیا جاتا ہے, یہ کوئی سنت نہیں ہے, سنت نہیں ہے. کبھی اگر کوئی انسان ویسے جذبات میں کہہ دیتا ہے تو اسے پتا ہونا چاہیے. امید ہے کہ یہ بات سمجھ آ گئی. یہ میں نے اس لیے بتائی ہے تاکہ ہمیں اصل حقیقت ہمارے سامنے آ جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل صدق اللہ فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا, قل فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا, فرما دو کہ جو اللہ نے کہا ہے سچ کہا ہے. مت فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا, ملت ابراہیمی کی پیروی کرو, ملت ابراہیمی کی پیروی کرو, یہ اللہ کا حکم ہے. اور ملت ابراہیمی جسے کہا جاتا ہے نا, ملت یعنی ایک منہج, ایک دستور, ایک راستہ, ایک لائف سٹائل, ہم اس کو یہ کہہ لیں کہ ایک لائف سٹائل. وہ جو ایک لائف سٹائل تھا, زندگی کا ایک طریقہ اور انداز تھا ابراہیم علیہ السلام کا, اس کو اپناؤ. اور اس طریقے کا مین چیز ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو بہت ہائی لائٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے لیے سب کچھ قربان کر سکتے ہیں, اپنے جذبات کو بھی چھوڑ سکتے ہیں, اپنی خواہشات کو بھی چھوڑ سکتے ہیں. خواہشات کے پیچھے لگنے والوں کو آگے چل کے ہم سورت میں پڑھیں گے, سورت فرقان میں جا کے. ارائیت من اتخذ الہہ ہواہ, کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنایا ہوتا ہے.
जो चाह वो मिलना चाहिए, जो सोचा जो चाह वो मिलना चाहिए। कुछ लोगों ने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया होता है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुल, अल्लाह ताला ने फरमाया फत्तबिउ, कुल सदक अल्लाह फत्तबिउ मिल्लत इब्राहिम हनीफा। कुल फरमा दीजिए सच कहा है जो अल्लाह ने कहा है, मिल्लत इब्राहिमी की पैरवी करो। वमा काना मिनल मुशरिकीन, और वो मुशरिकीन में से नहीं थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिकीन में से नहीं थे। इन अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन वहुदल लिलआलमीन। इन अव्वल बैतिन, पहला घर जो ज़मीन पे अल्लाह ताला ने बनाया है, इन अव्वल बैतिन, पहला घर जो ज़मीन पे बनाया गया है, वो अल्लाह का वो घर है जो बक्का शहर में, मक्का का दूसरा नाम बक्का भी है, जो मक्का शहर में बनाया गया है वो अल्लाह का पहला घर है। मुबारकन, जो बाबरकत है, हिदायत है, लिल आलमीन, तमाम जहान वालों के लिए। अल्लाह ताला का घर मक्का मुकर्रमा में जो पहला घर है जो अल्लाह ताला का बनाया गया है, काबा, जिस काबा को हम जानते हैं मक्का मुकर्रमा में, जिसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा जाता है, नमाज पढ़ी जाती है, ये अल्लाह का घर है। आदम अलैहिस्सलाम पे के दौर में सबसे पहला ये अल्लाह ताला का घर बनाया गया था। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में, यानी नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जो सैलाब आया, उसमें ये मट्टी के नीचे दब गया। इसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह ताला के इस घर को बनाया था, अल्लाह ताला के इस घर को बनाया था, वो भी इस, ये नहीं है कि बिल्कुल नया बनाया था, उन्हीं बुनियादों पे, वही टीला, जब उस टीला जिस जगह पे बनाया था, ये वही जगह थी जहाँ आदम अलैहिस्सलाम के दौर, आदम अलैहिस्सलाम के वक्त इस काबा को बनाया गया था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसकी गोया के तामीर नौ की थी, गोया के उसकी तामीर नौ की थी। अल्लाह ताला का ये घर काबा जो है बाबरकत है। अल्लाह ने फरमाया मुबारकन, मुबारकन है, बाबरकत है, अल्लाह ताला की तरफ से वहाँ पे रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं, और हिदायत है, लिल आलमीन, तमाम लोगों के लिए, जो लोग मक्का अल्लाह के इस घर का कसद करेंगे, जो अल्लाह के इस घर को मानना चाहेंगे, अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें हिदायत दी जाएगी। फ़ीह आया तुम बैना तुम मकाम इब्राहिम व मन दखलहु काना आमिना। फरमाया उसमें अल्लाह की निशानियाँ हैं, अल्लाह की निशानियाँ हैं, आयातुम बैनात हैं, बैनात आयात हैं, मकाम इब्राहिम है, अल्लाह ताला के इस घर में अल्लाह ताला की निशानियाँ, बहुत वाज़े निशानियाँ हैं, अल्लाह की रहमत हैं, और उसमें मकाम इब्राहिम भी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस पत्थर में खड़े होके अल्लाह ताला के इस घर की तामीर करते रहे, उस पत्थर को एक बतौर निशानी के रखा गया, और लोगों के लिए वो चीज़ भी एक अल्लाह की निशानी के तौर पे जो है वो बनाई गई, मुकाम इब्राहिम। और अल्लाह ताला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि, बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में पीछे पढ़ के आए हैं कि फरमाए वत्तखिदो मुकाम इब्राहिम मुसल्ला, के मुकाम इब्राहिम के पास नमाज की जगह बनाओ। तवाफ़ करने के बाद जो दो रकतें तवाफ़ की पढ़ना होती हैं, अगर इंसान आसानी से पढ़ सकता है, रश नहीं है, तो इंसान के लिए जो जगह बनाई गई है वो मुकाम इब्राहिम के पास है। इस जगह पे अगर दो नफल पढ़ी जाएँ, नफल पढ़े जाएँ, तो ये पढ़ना सुन्नत है। फरमाया फ़ी ही आया तुम बैना तुम मकाम इब्राहिम व मन दखलहु काना आमिना, जो अल्लाह के इस घर में दाखिल होता है वो पूरे अमन में होता है। और यहाँ अल्लाह ताला एक ऑर्डर देना चाहता है। ऑर्डर, बाज़ दफ़ा ख़बर होती है और उस ख़बर को इंशा बनाया जाता है। क्या मतलब कि जो जुमला होता है, जो बोल होता है, वो कोई ख़बर बताए, जैसे वमन दाखला हो काना आमिनन, जो उसमें दाखिल हुआ वो अवन माला होगा, इस घर में आके अमन दिया जाए। वमन दखलहु काना आमिना, और जो इस घर में दाखिल हो जाए उसको अमन में दिया जाए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जी, आगे अल्लाह ताला ने फरमाया है
وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. फरमाया अल्लाह ताला की तरफ से लोगों पर इस घर का हज करना ये फ़र्ज़ किया गया है, लेकिन उन लोगों पे जो वहाँ जाने की इस्तेताअत रखते हैं। वलिल्लाहि अलन्नास, और अल्लाह के लिए लोगों के ऊपर इस बैतुल्लाह का हज करना ये फ़र्ज़ किया गया है। जो अलन्नास होता है ना, अलन्नास मतलब होता है कि लोगों पे डाल दिया गया, लाजम कर दिया गया लोगों पे इस घर का हज करना। हज का वैसे लफ्जी माना तो है कसद करना, पुख्ता इरादा करना। असल तो इसका जो है वो लफ्जी तर्जमा तो ये होता है, लेकिन हज बोला जाता है उन इबादात पे जो इंसान अपना माल खर्च करके वहाँ जाता है, मक्का में उमरा करता है, और फिर जहाँ जहाँ अल्लाह ताला ने जिन जिन दिनों में ज़ुलहिज्जा में बताया है वहाँ जाता है, मीना में, अराफा में, मुज़दलफा में, वो सारे काम करता है, उसको हज बोला गया है। फरमाया ये हज करना बैतुल्लाह का ये लोगों पे फ़र्ज़ है, लाजिम है, ज़िंदगी में एक बार लाजिम है जिसके पास इंसान ने इस्तेताअत दी हो। फ़मन कफ़र फ़इन्ना अल्लाह गनीउल हमीद, जिसने कुफ़र किया तो अल्लाह ताला बेनियाज है। वमन कफ़र फ़इन्ना अल्लाह गनीउल हमीद, जिसने कुफ़र किया तो वमन कफ़र फ़इन्ना अल्लाह गनीउल अनिल आलमीन। हज़रत अल्फाज हैं, वमन कफ़र फ़इन्ना अल्लाह गनीउल अनिल आलमीन, जिसने कुफ़र किया अल्लाह ताला तमाम जहानों से बेनियाज है। अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है, अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं है, अल्लाह ताला किसी के आगे जो है वो ये नहीं है कि अल्लाह ताला को कोई ज़रूरत है किसी सी, अल्लाह ताला को इबादत की ज़रूरत नहीं। जो लोगों ने इबादत करनी होती है वो भी अपने लिए ही करनी होती है, अपने लिए ही करनी होती है। फरमाया वमन कफ़र फ़इन्ना अल्लाह गनीउन अनिल आलमीन। आगे अल्लाह ने फरमाया قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا تَعْمَلُونَ। फरमाया ए अहले किताब के लोगो, अल्लाह की आयात के साथ क्यों कुफ़र करते हो, अल्लाह ताला गवाह है उस सब पे जो तुम कर रहे हो। قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ تَبْغُونَهَا عِوَجًا। ए ईमान वाले, ए अहले किताब के लोगो, अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो, जो ईमान लाता है उसके अंदर टेढ़पन टेढ़ा क्यों करते हो। वअंतुम शुहदा, और तुम गवाह हो। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल से गाफिल नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउ फरीक़न मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब यरुद्दुकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन। ए ईमान वालो, अगर तुम अहले किताब के कुछ हिस्सा उनके पीछे लग जाओगे ना, कुछ चीज़ों में उनके पीछे लग जाओगे ना, तो तुम्हें ईमान के बाद काफिर बना देंगे, तुम्हें मुसलमान के बाद काफरों की तरफ लेके चले जाएंगे। वकैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह, वो कैसे अल्लाह के साथ कुफ़र करोगे, तो तुम्हारे ऊपर तो अल्लाह की आयात तिलावत की जाती हैं। वफ़ीकुम रसूलुह, और तुम्हारे अंदर अल्लाह का रसूल मौजूद है, नबी सल्लम के बाद तुम्हारे अंदर अल्लाह के नबी सल्लम की अहादीस मौजूद हैं, कैसे तुम कुफर करते हो, तुम्हारे ऊपर अल्लाह की आयात तिलावत की जाती हैं, तुम्हारे ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन तिलावत किए जाते हैं। कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि वफ़ीकुम रसूलुह वमन यअतसिम बिल्लाह, और जो अल्लाह की तरफ मजबूत होकर रास्ते को पकड़ लेगा, मजबूती के साथ अल्लाह के इस दीन को पकड़ लेगा, फ़कद हुदिया इला सिरात मुस्तकीम, उसी को सिरात मुस्तकीम पे चलाया जाएगा, उसी को हिदायत दी जाएगी सिरात मुस्तकीम की। जो इस दीन को अल्लाह की तरफ पुख्ता होके पकड़ेगा, उस पे साबित कदम रहेगा, उसे जो है वो सिरात मुस्तकीम पे चलाया जाएगा, उसे जो है वो सिरात मुस्तकीम की हिदायत दी जाएगी। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही,
وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ अल्लाह ने फरमाया, ए ईमान वालों, अल्लाह से डर जाओ जिस तरह डरने का हक है, उस तरह डरो जैसे डरने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, तुम्हें मौत इस हाल में आनी चाहिए कि तुम इस्लाम पे हो, इस हाल में तुम्हें मौत आनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर खुतबे में इस आयत की तिलावत किया करते थे, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ा तुक़ातिह, जैसे अल्लाह से डरने का हक है वैसे डर जाओ। जो लोग मिक्सर पे मौजूद हैं उन तक मेरी आवाज़ इंशाल्लाह ताला पहुंच रही होगी। फरमाया, अल्लाह से डर जाओ जैसे डरने का हक है। शुरू शुरू में जब ये आयत नाजिल हुई तो सहाबा पे थोड़ा सा भारी बोझ हुआ कि अल्लाह से उस तरह डरे जैसे डरने का हक है। वो हक पूरा कौन कर सकता है, वो पूरा हक कौन कर सकता है? तो अल्लाह ताला ने बाद में नाजिल फरमा दिया था, वत्तकुल्लाह मस्ततअतुम, जितनी ताकत है उतना डर के दिखाओ, जितनी ताकत है उतना तो डरो ना। फरमाया, जितना तुम्हारे पास है उतनी हिम्मत तो करो। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और तुम्हें मौत इस हाल में आनी चाहिए कि तुम मुसलमान हो। वाअ्तसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रक़ू, वाअ्तसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रक़ू, अल्लाह की इस रस्सी को मजबूत से थाम लो। अल्लाह ताला ने जो तुम्हें अल्लाह की किताब और नबी के फरमान की सूरत में एक दीन और शरीयत और इस्लाम दिया है, इसको मजबूती से पकड़ लो। वला तफर्रक़ू, फ़िरक़ों में मत बटो, ग्रोहों के अंदर मत बटो। अल्लाह की हबल, अल्लाह की रस्सी क्या है? वो है जो अल्लाह ने क़ुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान और सुन्नत के की सूरत में हमें अता फरमाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, वो लोगों तरक्तुकुम अलल महज्जतिल बैज़ा लैलुहा कनहारिहा, वो लोगों मैं तुम्हें एक ऐसे वाज़ह रास्ते पर छोड़े जा रहा हूँ जिस रास्ते की रातें भी दिनों की तरह होती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी अपनी अहादीस में फरमाया है, तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा, लोगों में तुम्हारे अंदर दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, तुम उन दो चीज़ों के अगर उन चीज़ों को थामे रखोगे तो गुमराह नहीं हो सकते हो। एक अल्लाह की किताब है, किताबुल्लाह व सुन्नतु रसूलिही, एक अल्लाह की किताब है और दूसरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और हदीस है। फरमाया, वाअ्तसिमु बिहब्लिल्लाह, इस अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और फ़िरक़ों में मत बटो, फ़िरक़ों में मत बटो। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख़्वाना, याद करो अल्लाह की नेमत को कि अल्लाह ताला की इस नेमत से पहले, इस्लाम से पहले किस तरह तुम एक दूसरे के जानी दुश्मन हुआ करते थे, एक दूसरे के दुश्मन इतने होते थे कि तहजीब के नाम की कोई चीज नहीं थी, तहजीब के नाम की कोई चीज नहीं थी, इतने जो है वो दुश्मन थे, जानवरों से जो है वो जिंदा जानवरों से गोश्त काट काट के खा लिया करते थे एक दूसरे को। और अरब के इस सहरा का, अरब के इस इलाके का सबसे बड़ा रोजगार ये था कि एक कबीला एक को लूट लेता, दूसरा दूसरे को लूट लेता, तीसरा तीसरे को लूट लेता। फरमाए, अल्लाह की नेमत को याद करो, इज़ कुंतुम अअदाअन, कि तुम दुश्मन थे, फअल्लफ़ बैना क़ुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों को जोड़ दिया, फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख़्वाना, तुम अल्लाह के इस दीन की नेमत पे जमा होके एक भाई भाई बन गए हो। वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिन मिनन नार, और तुम जहन्नम के किनारे पहुँच चुके थे, अल्लाह ताला ने तुम्हें वहाँ से बचा लिया, फअन्क़ज़कुम मिन्हा كذلك يبين الله لكم آياته, अल्लाह ताला इस तरह करके तुम्हारे लिए अपनी आयात बयान करता है ताकि तुम हिदायत याफ्ता हो जाओ। फिर अल्लाह ने फरमाया, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउन इलल खैर वयअमुरून बिल मारूफ वयनहून अनिल मुनकर वउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। फरमाया, ऐ मुसलमानों, अफसोस ये कि हम मुसलमान आहिस्ता आहिस्ता अपने इस फरीजा से भूलते जा रहे हैं। फरमाया, वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदउन इलल खैर,
लोगों तुम्हारे अंदर एक ग्रोह ऐसा होना चाहिए जिसका मनहज, जिसका काम ये हो कि वो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता है, जिसका काम है एक उम्मत के अंदर एक फिरका, एक जमात, एक ग्रुप ऐसा होना चाहिए जो अल्लाह के दीन को सीखे और आगे सिखाए। आहिस्ता आहिस्ता होता क्या जा रहा है कि दीन के लिए लोगों को, उन लोगों को भेजा जा रहा है मदारिस में, जो ये हमारे कुछ मदरसे आलिम बनने के लिए बनाए गए हैं, हमारे पाको हिंद में जो इस्लाम जिंदा ज़्यादा है, इसका बहुत बड़ा मेन, इसकी जो बुनियाद है वो हमारे ये मदारिस हैं और मसाजिद हैं, जिसमें हम काल अल्लाह व काल रसूल पढ़ते और पढ़ाते हैं। लेकिन अफसोस ये है कि हमारे माशरे में जो बच्चा किसी काम पे नहीं चलता, जो घर पे चोरियां करता है, मोहल्ले में लोगों को तंग करता है, किसी काम पे सीखने पे नहीं चला है, किसी स्कूल में जाके नहीं पढ़ा है, उसको उठा के कहते हैं लाओ इसको मौलवी के पास भेज दो, वहाँ जाके ये कुछ पढ़ लेगा। ये मुझे बताएं किस फैक्ट्री का उसूल है कि जिसको माल तो तुम खाम तरीन दो और कहो कि रिजल्ट इंतहाई उम्दा होना चाहिए। हर इंसान जिसके बच्चे बड़े समझदार अक्लमंद होते हैं वो कहता है मैं अपने इस बच्चे को डॉक्टर बनाऊंगा, मैं अपने इस बच्चे को इंजीनियर बनाऊंगा, मैं अपने इस बच्चे को बिजनेसमैन बनाऊंगा, मैं इस बच्चे को ये बनाऊंगा। लेकिन कभी सोचा है कि इंसान कहे मैं अपने इस बच्चे को आलिम बनाऊंगा? इस बच्चे को अल्लाह की कसम अगर हम इसी तरह चलते रहे तो डर है कहीं एक वक्त आएगा, और वाक़ता वो वक्त आना भी है कि नबी सल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह ताला इल्म को उठा लेगा। और अल्लाह ताला किस तरह इल्म को उठाएगा? इन अल्लाह यक़बिज़ुल इल्मा बिक़ब्ज़िल उलमा, अल्लाह ताला उलमा को उठा लेगा। इसके बाद जाहिल बचेंगे और जाहिल फतवा देंगे, खुद भी गुमराह होंगे और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। इस वक्त मेरे भाई और मेरी बहन ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम इस दीन के लिए अपने बच्चों को, उन बच्चों को जो ज़हीन है, समझदार है, राज़िक अल्लाह है, कोई मैं और आप राज़िक नहीं हैं अपनी औलाद के, रिज़्क अल्लाह ने देना है, इस दीन को सीखें, खुद भी सीखें, खुद भी समझें और अपनी औलाद को भी समझाएं। दुनिया और आखिरत की नजात इसी में है, कामयाबी इसी में है। अल्लाह ने फरमाया वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैर, तुम्हारे अंदर एक जमात, एक ग्रोह होना चाहिए जो लोगों को खैर की तरफ बुलाए। वयअमुरून बिलमारूफ वयनहून अनिल मुनकर, और वो बुराई से यानी अच्छाई की तरफ बुलाने वाले हों, बुराई से मना करने वाले हों। वाउलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और फरमाया वही कामयाब होने वाले होंगे। वला तकूनू कल्लज़ीना तफर्रक़ू वख्तलफ़ू मिन बादी मा जाअहुमुल बय्यिनात, ए मुसलमानों उन लोगों की तरह ना हो जाओ, अहले किताब की तरह, उन यहूदियों की तरह, उन ईसाइयों की तरह जिनके पास दलायल वाज़े सब कुछ आ गया और फिर भी वो इख्तलाफात में पड़े रहे। उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए सख्त अज़ाब है। यौम तबयज़ु वुजूहुहुम व तस्वद्दु वुजूह, क़यामत के उस दिन से डर जाओ जिस दिन कुछ चेहरे जो हैं बड़े सफ़ेद होंगे और कुछ चेहरे स्याह हो जाएंगे। आज दुनिया में तो बड़े चेहरे को सजा लेते हैं, बहुत कुछ चेहरे पे लगा के लोगों के सामने आ जाते हैं, बहुत कुछ चेहरों का ऐब छुपा के लोगों के सामने दिखा सकते हैं। क़यामत का दिन एक ऐसा भी आना है, यौम तबयज़ु वुजूहुहुम व तस्वद्दु वुजूह, कुछ चेहरे सफ़ेद होंगे, कुछ चेहरे स्याह होंगे। फ़अम्मल्लज़ीना इस्वद्दत वुजूहुहुम, जिनके चेहरे उस दिन स्याह होंगे, अल्लाह उनसे पूछेगा अकफर तुम बाद ईमाने को, ईमान के बाद तुमने कुफर किया, और दुनिया में तुमने दलायल के बाद माना नहीं है, अल्लाह ताला की तरफ से वाज़े चीज़ें थीं। आज चेहरों को जो है वो बड़ा बड़ा हम सफ़ेद कर लेंगे, बड़ा कुछ लगा के दिखा लेंगे, लेकिन याद रख लें असल सफ़ेदी, असल निखार वो ये है कि जिसका चेहरा क़्यामत के दिन रोशन हो जाए। यौम तबयज़ु वुजूहुहुम व तस्वद्दु वुजूह, दुनिया में अगर चेहरा जो है वो बुरा है, निकम्मा है, बदसूरत है, फलां है,
इस पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। जब रब के सामने जाना है तो वहाँ जाके अल्लाह ताला कहेगा यौम तबयज़ वजूहुम वतस्वद्द वजूह फअम्मा अल्लज़ीना स्वद्दत वजूहुम, जिनके चेहरे स्याह हुए अल्लाह ताला कहेगा कुफर किया था ना, फज़ूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकफुरून, आज अपने कुफर के बदले आओ अज़ाब को चख लो, आज तुम्हारे लिए अज़ाब से तुम्हारी मेहमानी की जा रही है। वअम्मा अल्लज़ीना बियज़त वजूहुहुम, और जिनके चेहरे रोशन होंगे रोशन होंगे, फ़फ़ी रहमतिल्लाह, वो अल्लाह की रहमत में होंगे, हुम फ़ीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा हमेशा होंगे रब की रहमत में। चेहरे रोशन हैं तो रब की रहमत है। तिल्का आयातुल्लाही नतलूहा अलैका बिलहक, फरमाया ये रब की आयात हैं जो तुम्हारे ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताएगा, जो मुखातिब मैं और आप हैं, तुम्हारे ऊपर तिलावत की जा रही हैं। वमल्लाहु युरीदु ज़ुल्मन लिलआलमीन, अल्लाह ताला तमाम जहानों पे कोई जालिम नहीं है, जुल्म नहीं करता है। जो अल्लाह ने तुम्हें अहकामात दिए हैं उसमें तुम्हारे लिए ही भलाई है, तुम्हारे लिए ही खैर है, तुम्हारे लिए ही बेहतरी है। अल्लाह ताला के इन अहकामात को मानो और कामयाब हो के क़यामत के दिन अपने चेहरे रोशन बनाएं। वलिल्लाहि मा फिस्समावाति वमा फिल अर्ध, और अल्लाह के लिए ही ज़मीन व आसमान में जो कुछ है सब कुछ अल्लाह की मलकियत में है। व इलल्लाहि तुरजउल उमूर, और अल्लाह की तरफ सब ने लौट के जाना है, अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर। यहाँ पे एक और बात बताई गई, अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मुसलमानों, कुन तुम खैरा उम्मतिन, इस उम्मत का एक ख़ास इम्तियाज़ दिया, कुन तुम खैरा उम्मतिन, ए मोमिनों, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, अल्लाह ने तुम्हें खैरुल उमम करार दिया है, तुम लो एक बेहतरीन उम्मत हो, खैर उम्मत हो। तुम्हारे लिए एक ख़ास हुक्म है जो शायद पहलों को ना हो इस तरह करके, और वो हुक्म क्या है, तअमुरून बिलमारूफ व तनहौन अनिल मुनकर, तुम अच्छाई का हुक्म दोगे और बुराई से मना करोगे, ये एक ख़ास हुक्म है। वतुमिनून बिल्लाह, और ईमान लाने में पहलों की तरह, पहले भी ईमान लाए तुम भी ईमान लाओगे, लेकिन तुम्हारे लिए ख़ास इम्तियाज़ ये है कि तुम अच्छाई का हुक्म दोगे और बुराई से मना करोगे। याद रख लो कि ये जो फरीज़ा है, ये जिसको हम अरबी ज़बान में अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर, और हम अपनी ज़बान में कहेंगे अच्छाई का हुक्म देना और बुराई से मना करना, ये हर एक इंसान के ऊपर है, हर एक इंसान के ऊपर है। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया था अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक बंदा ज़िम्मेदार है अपने मतहतों के बारे में, हर एक बंदा अपने मतहतों के बारे में ज़िम्मेदार है कि उनको कितना अच्छाई की तरफ लगाता है, कितना उन्हें जो है वो बुराई से बचाता है। ये हर एक से पूछा जाएगा, माँ अपने बच्चों से, बाप अपने बच्चों से, बड़े से पूछा जाएगा अपने कम छोटों से के बारे में। हर एक इंसान मसूल है, ज़िम्मेदार है। और ये जो अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई ख़ास स्पेशल अमल है कि हम स्टेज पे बैठ के लोगों के सामने जो है दो दो घंटे की तकरीर कर लें तो ये अमर बिलमारूफ है, नहीं। ये हर छोटे छोटे काम, जिस तरह हम अपने बच्चों को बचपन से सिखाते हैं इसे ABC पढ़ाओ, इसे याद कराओ, इसे 1 2 3 याद कराओ, जैसे हम बच्चों को ये याद करवा रहे होते हैं, जैसे हम बच्चों को कलर याद करवा रहे हैं, जैसे बच्चों को हम चीज़ों के नाम याद करवा रहे हैं, ऐसे ही अपने बच्चों को वो दुआएं भी याद करवाई जाएं, ऐसे ही अपने बच्चों को वो अल्लाह की किताब और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात भी सिखाए जाएं। यानी ये हर एक की जिम्मेदारी, जैसे मैं और आप चाहते हैं हमारा बच्चा टाइम पे स्कूल और कॉलेज में जाए, ऐसी हमें कोशिश करनी चाहिए कि मेरा और आपका बच्चा टाइम पे नमाज पढ़े, टाइम पे जमात में पहुंचे,
अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर सिर्फ और सिर्फ एक तकरीर कर लेने का नाम नहीं है। अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर पूरी जिंदगी अपने से नीचे वालों को सही रास्ते में लाने का नाम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस सही में फरमाया है, लोगो लतअमरुन बिल मारूफ ولتنهون عن المنكر او ليوشكن الله ان يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجيب لكم। लोगों अच्छाई का हुक्म देते रहो, बुराई से मना करते रहो, अगर तुमने ये अमल छोड़ दिया तो अल्लाह तुम्हारे ऊपर अपना अजाब मुसल्लत कर देगा और उस अजाब की शक्ल सूरत ये होगी कि तुम अल्लाह से दुआएं करोगे और तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होंगी। आजकल लोग कहते हैं मैं अल्लाह से मांगता हूँ मेरी दुआएं नहीं कबूल होती। जहाँ दूसरी कमियां हैं वहाँ ये कमी भी देखें कि क्या मेरे अंदर अमर बिल मारूफ पाया जाता है, क्या मेरे अंदर नहीं अनिल मुनकर पाया जाता है। दूसरों को अच्छाई की तरफ बुलाना और दूसरों को बुराई से रोकना, अच्छाई की तरफ लेके आना बुराई से रोकना हर एक इंसान के ऊपर है। मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही, जिसने भी कोई बुराई देखी हो सबसे पहले अगर पावर है तो उसके जरिए उसको रोके, अगर कोई पावर ताकत नहीं है तो फिर कम अज़ कम ज़बान से उसको कहे कि ये अच्छा नहीं है, ज़बान से रोक दे ये ना करो ये गलत है। और अगर इंसान इतना मजबूर है कि वो ज़बान से भी बुराई को बुराई नहीं कह सकता तो कम अज़ कम दिल से बुरा जाने। और फरमाया वज़ालिका अज़ाफुल ईमान, ये सबसे कम तरीन दर्जा ईमान का है। अल्लाह ने इस आयत में फरमाया कुन तुम खैरा उम्मतिन, तुम एक बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के उख़रिजत लिन्नास लोगों के नफ़े के लिए तुम्हें भेजा गया है। तअमुरून बिल मारूफ़ वतनहून अनिल मुनकर, तुम अच्छाई को हुक्म देते हो बुराई से मना करते हो। वतुमिनून बिल्लाह, और अल्लाह पे ईमान लाते हो। वलौ आमन अहलुल किताब लकाना खैरल लहुम, अगर अहले किताब के लोग भी ईमान ले आते तो कितना बेहतर होता उनके लिए। मिनहुमुल मुमिनून व अक्सरहुमुल फासिकून, कुछ हैं उनमें से मोमिन लेकिन अक्सर उनके फासिक हैं। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, उनकी साजिशें तुम्हें तकलीफ़ नहीं देंगी मगर थोड़ा थोड़ा जो तुम्हें तकलीफ़ पहुँचाने की कोशिश करते हैं वो तुम्हें नहीं कर सकते। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, जितनी बड़ी वो साजिशें बनाते हैं इतना नहीं उनके वार चलते हैं। वहीं युकातिलुकुम, अगर सामने मैदान में तुम्हारे सामने आ जाए ना लड़ने के लिए, युवल्लुकुमुल अदबार, यहाँ से तुम्हारे सामने मैदान में नहीं लड़ सकते हैं, वहाँ से पीठ फेर के भाग जाएंगे। वो साजिशें करेंगे, वो तुम्हारे खिलाफ जो है वो तरह तरह की साजिशें करके तुम्हें तकलीफ देना चाहते हैं। अगर सामने आ जाए तो तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकते हैं। सुमलाय उन सरोन, और उनकी कोई मदद नहीं की जाएगी। ज़ुरिबत अलैहिमुल ज़िल्लतु अयनमा सुक़िफ़ु इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि व हब्लिम मिनन्नास व बाउ बिग़ज़बिम मिनल्लाह وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الْمَسْكَنَةُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ। उनके ऊपर अल्लाह ने दुनिया में भी रसवाई दी है, सिर्फ अल्लाह ने जो उनको थोड़ी उनकी इज्जत बचाई हुई है, वगरना उनके ऊपर सारी रसवाइयाँ डाली हुई हैं। ये दुनिया में थोड़ा सा अल्लाह ताला ने उनको बचाया हुआ है कि दुनिया उनकी है, दुनिया में उन्होंने है, आखरत में जाके उनका कोई हिस्सा नहीं है। लोगों की तरफ से अल्लाह ताला ने उन्हें महफूज रखा हुआ है लेकिन हकीकत में अल्लाह का गज़ब है उन पर, अल्लाह ताला की तरफ से उन पर ज़िल्लत और रसवाई डाली हुई है। ज़ालिके बिअन्नहुम कानू यकफुरूना बिआयातिल्लाह, कि वो अल्लाह की आयात के साथ कुफ्र करते हैं, उन्होंने अम्बिया अलैहिस्सलाम को नाहक कत्ल किया। ज़ालिके बिमा असव व कानू यअतदून, जो उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की और ज्यादती की, इसलिए अल्लाह ताला ने उन पे ऐसा किया हुआ है। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला जैसे मैंने पीछे बताया है कि अगर बुरे लोगों के अंदर कुछ अच्छे लोग भी होते हैं तो अल्लाह ताला उनकी अच्छाई बयान करता है, ऐसा नहीं कि अल्लाह ताला उनकी अच्छाई छोड़ देता है। अल्लाह ने फरमाया लैसु सवा मिन अहल किताब, ये अहले किताब के लोग जो हैं
सब बराबर नहीं हैं। लैसु सवा मिन अहल किताब उम्मतुन क़ाइमतुन यतलून आयातिल्लाह, इनमें से एक ग्रोह ऐसा है जो अल्लाह की आयात की तलावत करता है। आना अल्लैल वहुम यसजुदून, जो रात की घड़ियों में भी अल्लाह की आयात की तलावत करता है। और ये कौन लोग थे? जो अहले किताब में से मुसलमान हो गए थे। फरमाइए सब बराबर नहीं हैं, कुछ हैं ग्रोह जो अल्लाह की आयात की रात की घड़ियों में तलावत करते हैं और वो सजदा करते हैं। युमिनून बिल्लाही वल यौमिल आखिर, अल्लाह पे आखरत के दिन पे ईमान लाते हैं। वयअमुरून बिल मारूफ वयनहून अनिल मुनकर, अच्छाई का हुक्म देते हैं बुराई से मना करते हैं। वयुसारिऊन फिल खैरात, और नेकियों में जल्दी दौड़ लगाते हैं, मुकाबला करते हैं एक दूसरे से, मैं ज़्यादा नेकियां कर लूँ। वाउलाइक मिनस सालिहीन, ये हैं वो लोग जो सालिहीन और नेक लोगों में से हैं। फरमाया वमा यफ़अलू मिन खैरिन फलन युकफ़रूह, जो कोई भी नेक आमाल करेंगे ना, अल्लाह ताला के यहाँ उनके इन आमाल की ना शुक्री नहीं की जाएगी बल्कि क़दरदानी की जाएगी। अल्लाह उनके आमाल से बढ़ कर उनको अजर व सवाब देगा। वल्लाहु अलीमुम बिल मुत्तकीन, और अल्लाह ताला मुत्तकीन को खूब जानता है, कौन है अल्लाह ताला से डरने वाले। इन्नल्लज़ीना कफरू लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाही शैया, जिन्होंने कुफर किया अल्लाह ताला से बचने के लिए, अल्लाह ताला के अज़ाब से बचाने के लिए, उनके माल उनकी औलाद कुछ किफ़ायत नहीं करेगी अल्लाह ताला के मुकाबले में, ये उन्हें की कोई उनके सामने उनके किसी काम नहीं आएगा। लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाही शैया वाउलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून, और ये लोग जहन्नम वाले हैं, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे। अल्लाह ने फरमाया मसलु मा युन्फिकून फी हाज़िल हयातिद दुनिया कमासिली रीहिन फीहा सिर्रुन असाबत हर्थ कौमिन ज़लमु अन्फुसहुम फअहलकत वमा ज़लमहुमुल्लाहु वलकिन कानू अन्फुसहुम यज़लिमून। अल्लाह ताला ने फरमाया इन काफ़रों की मिसाल ऐसे है, ये जो दुनिया में अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं, ये जो दुनिया में थोड़ा बहुत अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं, इसकी मिसाल ऐसे है मसलु मा युन्फिकून फी हाज़िल हयातिद दुनिया, कि ये कुफ़ार जो कुछ यहाँ ख़र्च कर रहे हैं, इसकी मिसाल ऐसे जैसे कोई एक तेज़ हवा चली है, तेज़ हवा चले, एक तेज़ हवा ऐसी जगहों पे जो है वो चले कि मसल रीहिन फ़िया सिरुन असाबत हर सकौमिन, एक तेज़ और तुंद हवा चले और ज़ालमों की जो इनकी खेती वगैरह थी सबको उड़ा के ले जाए, सबको जो है वो खेती वगैरह उड़ा के ले जाए। यानी अगर मिसाल के तौर पे इस दुनिया में वो कुछ फ़ायदे के लिए लोगों में इंसानियत के नाम पे खर्च करते रहे हैं, देते रहे हैं, तो ये ऐसे ही है जैसे उन्होंने बहुत बड़ी खेती जमा की हो, अचानक एक आंधी चलेगी सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। वमा ज़लमहुमुल्लाह वलकिन कानू अन्फुसहुम यज़लिमून, अल्लाह ने इन पर कोई ज़ुल्म नहीं किया बल्कि ये खुद अपने ऊपर ज़ुल्म कर रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतन मिन दूनिकुम, अल्लाह ने फरमाया ऐ ईमान वालों, अपने जो खुफिया दोस्त हैं ना, जो इंसान के अंदर के रास्ता दोस्त होते हैं, वो कोई काफिर ना बनाओ। ला तत्तखिज़ू बितानतन मिन दूनिकुम ला यअलूनकुम खबाला, ये तुम्हें नुकसान देने में बाज नहीं आएंगे, जहाँ कहीं मौका मिला तुम्हें नुकसान देंगे। वद्दु मा अनितुम قد بدت البغضاء من افواههم, ये चाहते हैं तुम्हें जो है वो मुसीबत में डालना, और इनकी इनका जो बोस है वो इनके कभी कभी बयानात, इनके जो स्टेटमेंटें आती हैं, जो इनके मुंह से अल्फाज निकलते हैं, कई दफ़ा बोस के अल्फाज निकल आते हैं। قد بدت البغضاء من افواههم वमा तुख्फी सुदूरहुम अकबर, और जो इनके सीने में तुम्हारे लिए छुपा हुआ है वो बहुत इससे भी ज़्यादा है। कद बैन्ना लकुम आयात इन कुंतुम ताक़िलून, हमने तुम्हारे लिए खुल के आयात बयान कर दी हैं, अगर तुम अक़ल करते हो तो तुम्हारे लिए काफ़ी हैं। हा अन्तुम हाउलाए तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, ये तुम उनको मोहब्बत करते हो, तुम उनको अच्छा समझते हो, वो तुमसे नहीं चाहते। वला युहिब्बूनकुम वतुमिनून बिल किताबे कुल्ले,
और तुम इस किताब पे ईमान लेके आ रहे हो। वाइदा लकुकुम कालो आमन्ना, तुम्हारे सामने आके कहते हैं हम ईमान लाए या तुम्हारी तरह हैं। वाइदा खलो अज़ु अलैकुम अनामिला मिनल गैज़, और अलहदियों में जाके अपनी उंगलियां मुंह में चबाते हैं, हाय हम इनके इनका कैसे इनका खात्मा करें। कुल मूतु बिगैज़िकुम, कहो जाओ अपने गैज़ो गज़ब अपने गुस्से में जाके मर जाओ। इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ाति सुदूर, अल्लाह ताला जानने वाला है जो कुछ सीनों में है। इन तमसस्कुम हसनतुन तसुहुम, ए मुसलमानों तुम्हारे पास कोई अच्छाई आती है तो उन्हें बुरा लगता है। व इन तुसिबकुम सैयअतुन यफ़रहू बिहा, तुम्हें अगर कोई मुसीबत आती है तो उस पर वो खुश होते हैं, लेकिन तुम्हें करना क्या है। व इन तस्बिरु व तत्तकु ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, अगर तुम सब्र करते रहे और तकवा इख्तियार करते रहे तो उनकी ये साजिशें तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं कर सकती। इन्नल्लाह बिमा यअमलून मुहीत, अल्लाह ताला खूब जानता है जो वो कर रहे हैं, कोई चीज़ भी अल्लाह ताला से बाहर नहीं है, अल्लाह ताला उनके हर चीज़ों को अपने घेरे में लिए हुए है। वल इन्नल्लाह बिमा यअमलून मुहीत। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला हमें समझने की और अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। आज हम यहीं पे इन्हीं आयात पे इक्तिफा करते हैं, इसके बाद एक नया मज़मून इन आयात में शुरू होता है इंशाअल्लाह ताला, उसको इंशाअल्लाह आइंदा क्लास में समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें अमल करने की, अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक अता फ़रमाएँ। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा। अल्लाह अकबर। अभी आप लोगों के कुछ सवालात हुए तो मैं इंशाअल्लाह ताला उसके जवाब देने की कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह ताला। आप लोग जो मिक्सर पे मौजूद हैं या फेसबुक पे या यूट्यूब पे, आप लोग टेक्स्ट में सवाल कर सकते हैं। और इस वक्त में जो लोग यानी व्हाट्सएप पे करना चाहें तो मैं आप लोगों की व्हाट्सएप पे डायरेक्ट कॉल तो नहीं ले सकूँगा, डायरेक्ट आपका मैसेज तो नहीं पढ़ सकूँगा, लेकिन अगर आप लोग मुझे कॉल करना चाहें डायरेक्ट तो कॉल जो है वो कर सकते हैं। ये स्क्रीन पे जो यूट्यूब पे हैं या जो लोग फेसबुक पे हैं, आप लोगों के सामने ये स्क्रीन पे कॉर्नर में यहाँ पे दौरा कुरान लिखा है, वहाँ पे नंबर जो है वो डिस्प्ले हो रहा है। आप लोग व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह ताला कोशिश करूँगा कि आप लोगों के सवालात के जवाब दूँ। जज़ाकुमुल्लाह अहसनल जज़ा। अच्छा, ये जो सवाल आया है, मोहतरम उस्ताद प्लीज़ सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 78 में अक़िम अस्सलाता लिदुलूकि शम्सि इला ग़सक़िल लैल व क़ुरआन अल-फ़ज्र इन क़ुरआन अल-फ़ज्र काना मशहूदा, इसमें सिर्फ फ़जर की नमाज में की गई तिलावत मुराद है या फ़जर के बाद का क़ुरआन करीम पढ़ने की बात भी है। देखें, अल्लाह ताला ने फजर का क़ुरान कहा है, इन्ना क़ुरआन अल-फ़ज्र काना मशहूदा। तो इसमें अगरचे मुफस्सिरीन की राय तो यही है कि इससे मुराद फजर की नमाज में पढ़ी जाने वाली क़िरात वो मुराद है, लेकिन अल्लाह ताला की इस रहमत से यानी ऐसा कोई फिक्स करना मुश्किल होता है, इसलिए फजर के आसपास में जो भी तलावत की गई अल्लाह की रहमत से ये उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला वो इसमें शामिल होगी इंशाअल्लाह ताला। जी, आपका ये जो सवाल है कि अहले बैत के बारे में, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बौला अहले बैत से हैं। ये जो YouTube पे आपने पूछा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बौला अहले बैत में से हैं, यानी वो तो हैं ही हैं, तो बाकी अहले बैत से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनु हाशिम का कबीला है। बनु हाशिम में अल्लाह के नबी सल्लम के इस कबीले से हज़रत अब्बास हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाकी मुसलमान होने वाले यानी भाई हैं, जाफ़र हैं, हज़रत फ़ज़ल इब्न अब्बास हैं,
जो अल्लाह के नबी सल्लम के बनु हाशिम कबीले से हैं, इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजवाज मुताहरात हैं, ये सब अहले बैत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला बनु हाशिम, जिसमें मुसलमान होने वाले हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आगे औलाद अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हैं, हज़रत फ़ज़ल इब्न अब्बास हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद, ये सारे के सारे अहले बैत में से हैं। जी जज़ाकल्लाहु अहसन। तरावी पढ़ने के बाद फिर तहज्जुद पढ़नी चाहिए, मेरे ख़्याल इस मसले की मैंने काफ़ी वजाहत कर दी हुई है कि नमाज तरावी ही तहज्जुद का नाम है, नमाज तरावी ही तहज्जुद है, कोई ऐसी अलग से नमाज नहीं है कि नमाज तरावी अलग है और तहज्जुद अलग है। नमाज तरावी और तहज्जुद एक ही नमाज का नाम है, बस फ़र्क ये है कि जो आम दिनों में हम तहज्जुद पढ़ते हैं, रमज़ान में उसको थोड़ा सा एहतमाम करके पढ़ाया जाता था ताकि लोग उसको जो है वो ज़्यादातर आके पढ़ लें, तो ये तरावी तहज्जुद ही है, अलग से कोई नमाज नहीं है कि ये अलग नमाज है और तरावी अलग नमाज है। जी जज़ाकल्लाहु अहसन जज़ा। जी ये जो स्क्रीन पे है आपके कॉर्नर के अंदर ज़रा लेफ़्ट साइड पे नीचे करके देखें तो वहाँ पे फ़ोन नंबर आ रहा है। जी जी वो पूछ रहे हैं यूट्यूब पे आपकी जो आपके सामने पिक्चर वीडियो आ रही है उसके लेफ़्ट साइड पे नीचे कॉर्नर में देखेंगे तो नंबर आ रहा है, आप उस पे व्हाट्सएप पे कॉल करना चाहें तो कर सकते हैं। जी जज़ाकल्लाहु अहसन जज़ा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। आज का जो यहूदी है वो है क्या? देखें आज का जो यहूद है अपने आप को निस्बत तो उस किस तरफ करते हैं ना कि हम यहूद हैं, आज के नसारा या आज के यहूद जो हैं जो आज मौजूद हैं, आजकल यहूद हैं बल्कि मुसलमानों के क़िबला अव्वल फ़लस्तीन पे यहूद ने कब्ज़ा किया हुआ है। जी ये जो सवाल मिक्सर पे पूछा गया है कि कोई इमाम अगर कोई नमाज पढ़ा रहा हो तरावी और पीछे औरतें और बच्चे भी पढ़ रहे हों, तो कोई अगर इमाम गलती करे तो औरत कैसे इमाम को जो है औरत जो है वो पीछे इमाम को लुक्मा नहीं दे सकती बल्कि अपने दाएं हाथ की दो उंगलियां से अपने बाएं हाथ अपने राइट हैंड की दो उंगलियाँ लेके अपने लेफ़्ट हैंड के ऊपर यूं यूं करके थोड़ी सी ताली की आवाज़ देना होती है जिससे उसको ये पता चल जाए कि भाई उससे कोई मिस्टेक हो गई है। बोल के भी नमाज में जायज़ नहीं है कि कोई औरत बोल कर जो है वो कहे कि ये यानी कोई किसी आयत का लुक्मा दे या कोई और दे, तो ये जायज़ नहीं है, ये जायज़। और जो भूल रहा है अगर उसको नहीं कंटिन्यूज हो रहा तो वहीं पर रुकू कर ले या वहाँ से छोड़ के किसी और सूरत के शुरू से पढ़ के रुकू में चला जाए, लेकिन ये है कि उसको यानी ये नहीं जायज़ है कि कोई औरत बोल कर पीछे से लुक्मा दे। जी और कुरान बहुत मैं बात आपकी समझा नहीं हूँ जो यूट्यूब पे हैं, अगर कुरान खस्ता पुराना हो जाए तो क्या है मतलब?
अल्लाह ताला आप सब लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए। जी मेरे ख़्याल में अभी कोई और सवाल नहीं है तो मैं फिर इसी के साथ इजाज़त लेता हूँ। इंशाअल्लाह ताला कल की क्लास में आप लोगों से मुलाकात होगी। अल्लाह ताला सब को जज़ाए खैर अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। जी आपका सवाल यह है कि कुरान मजीद का औराक यानी कुरान मजीद के जिन कागजात पे लिखा हुआ है वो अगर पुराने हो जाएँ या वो अगर पोशीदा हो जाएँ तो उनको किसी तरह भी इंसान ऐसा कर दे कि वो तलफ हो जाएँ, यानी उनको अगर कोई ऐसा दरिया मौजूद हो जहाँ पे उनको बहाया जा सकता हो जिसमें वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएँ तो भी जायज़ है। इंसान उसको एक अच्छे तरीके से अदब के अंदर रहते हुए उसको अगर एक मुनासिब जगह पे जला दे, उसको जलाने के बाद उसकी राख को कहीं जाके दफना दे या कहीं कर दे तो भी जायज़ है। इस्लाम में ऐसा कोई ख़ास अमल नहीं है कि जिससे आप ये कहें कि जी आप वो उनको ये कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। बस जो भी असल मकसद ये है कि वो औराक कुरान मजीद के जो पुराने हो गए हैं उनकी बेअदबी ना हो, उनकी किसी तरह कर भी करके भी बेअदबी ना हो। जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी सवाल थोड़ा सा डिफरेंट है, हट के है आज के मौजू से, थोड़ा सा ताल्लुक है इतना नहीं है कि ये जो लोग जैसे क्या है दादा दरबार है पाकिस्तान में या कराची में एक है या क्या है लाल शहबाज कलंदर है, तो वो जो लोग वहां जाते हैं और कहते हैं जाके ऐ अल्लाह के नेक बंदे तू हमारे लिए अल्लाह से दुआ कर, तो क्या ये जायज़ है? देखें ये जो किसी भी बड़े की कब्र पे जाके दुआ करना कि तू हमारे हक़ में दुआ कर, तू हमारे हक़ में सिफारिश कर, ये जायज़ नहीं है। बल्कि ये जो काम हो रहा है इस वक्त ऐसी कब्रों पे, नाउज़ बिल्ला, ये शायद उस शिरक से भी बड़ा है जो उस दौर में होता था, यानी बहुत बड़ा शिरक। बल्कि ऐसे इन कब्रों पे जाके ये देखा गया कि लोग कोशिश करते हैं सजदों में गिरने की और अपनी हाजतें जाके उन कब्रों वालों से मांग रहे होते हैं। उन्होंने नहीं कहा हुआ, हो सकता उन्होंने नहीं कहा हुआ, ये जो कुछ लोगों ने बनाया हुआ है ये टोटल एक शिरक है, एक गुनाह है और ये बहुत बड़ा गुनाह है। लोग जाके अपनी हाजतें मांगते हैं, अपनी औलादें वहाँ से मांगते हैं, वहाँ से और पता नहीं क्या क्या मन्नत मांग के आते हैं। ये वो ख़ास आमाल हैं जो अल्लाह के लिए होने चाहिए, अल्लाह के साथ इसमें किसी को शरीक नहीं होना चाहिए। ये जो किया जा रहा होता है ये गुनाह है अल्लाह की तरफ से या अल्लाह के रसूल की तरफ से, इसकी कोई इजाज़त नहीं है। आपको पता है जब समझाने की कोशिश की जाए ना कि ये गलत है, तुम लोग सही नहीं कर रहे, तो वो कहते हैं कि ये तो अल्लाह के नेक बंदे थे, तो अगर एक छत है और छत पे चढ़ना चाहता है बंदा तो कोई सीढ़ी होनी चाहिए, तो समझते हैं कि ये लोग उनकी वो सीढ़ी है जिसके जरिए वो अल्लाह से बात मनवा सकते हैं। सबसे पहले तो सबसे पहले तो बहुत अफसोस की बात है कि वो समझते हैं कि नाउज़ बिल्ला अल्लाह ताला जो है उसको सीढ़ी चाहिए अल्लाह के पहुंचने के लिए, यानी अल्लाह ताला इंसानों की तरह है कि वो उस तक जाने के लिए सीढ़ी चाहिए। क्या अल्लाह ताला तो वह एक तरफ तो ये कहते हैं अल्लाह ताला इंसान की शाहरख से भी ज़्यादा करीब है, तो अल्लाह ताला जब इंसान की शाहरख से भी ज़्यादा करीब है तो उसकी तरफ कौन सी सीढ़ी है। बाकी रहा कि ये जो नेक बंदे हैं तो जिस अंदाज से वो नेक बने, जिस मनहज पे, जिस तरीके पे चल के वो नेक बने, वो तरीका अपनाए, ये कौन सा है ये कौन सी कोई बात है कि उन्हीं की पूजा शुरू कर दे। वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जो पूजा शुरू हुई थी बुतों की वो यही था
कि जो शैतान ने आके कहा कि ये बुज़ुर्ग हैं, ये जो तुम्हारी कौम में अल्लाह ताला ने सूरत नूह में बताया है कि वद्दौ व सुआउ व यगूसा व यऊका व नसरा, कि ये जो बुज़ुर्ग गुजरे हैं इनको तुमने देख के इबादत अल्लाह की करनी है, तो इनके बुत बना के रख लो। तो पहली नस्ल ने ये किया, अगली नस्ल ने आके कहा, वो हमारे अगली नस्ल को आके कहा कि तुम्हारे बड़े तो इन्हीं से मांगते थे, अल्लाह से मांगते थोड़ा थे, तुम्हारी इनके आगे, इनकी अल्लाह के आगे। और इस तरह के सिस्टर जित पता नहीं क्या क्या बहाने बनाए हुए हैं, क्या क्या हीला साजी शैतान में सिखाई हुई हैं, ये है कि ऊपर जाने के लिए सीढ़ी चाहिए, हमारा जो है वो क्या वैल्यू है अल्लाह के आगे, इन लोगों के आगे हमारी और हमारी इनकी अल्लाह के आगे, और ऐसे ऐसे वाकयात बयान किए हुए, ऐसे ऐसे वाकयात जिनमें यह हुआ कि इज़राइल अलैहिस्सलाम रूहें लेके गए जा रहे थे और किसी ने जो है वो किसी बुज़ुर्ग ने खींचा उससे और सारी के सारी रूहें वापस कर दी, ये वो फलां, ये सारी के सारी वाकयात, ये सारी की सारी झूठी खबरें, इसी ने जो है वो उम्मत को गुमराह किया हुआ है जी। जब समझाने की कोशिश की जाए ना तो कहते हैं कि भाई लगता है आप किसी हदीस के क्या कहते हैं किसी की उसमें बैठ गए, जो कि मतलब इस तरह का ये जो फिरके बने हुए हैं, मैं तो इनको फिरका ही कहती हूँ, ये कोई अहले हदीस है, कोई अहले सुन्नत है, कोई देवबंदी है, कोई कुछ है। बस अल्लाह ताला से हिदायत मांगनी चाहिए, अल्लाह ताला जो है वो इन लोगों को हिदायत दे और अल्लाह ताला सही रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। इंसान में जितनी हिम्मत है उतना करता रहे, बाकी अल्लाह के सुपुर्द करे। क्या आप अपना ये प्रोग्राम जो आप यहाँ चलाते हैं 10:30 बजे हमारे पास 1:30 बजे आता है दिन में, तो पाकिस्तान में ये प्रोग्राम आप दिन के वक्त नहीं चला सकते ताकि लोग वहाँ सुने इसको, उनको समझ हो इस बात की कि वो गलत कर रहे हैं जी। इसको जो है वो दिन में असल में एक मजाज सिस्टर होता है, ये सब के लिए चलता है, ऐसा नहीं है कि ये मौजूद नहीं होता, उसकी रिकॉर्डिंग जो है वो पूरा का पूरा दिन अवेलेबल होती है, बल्कि कभी कभी मैं इसको दिन में भी लाइव चला देता हूँ ताकि कुछ ना कुछ लोग सुने, जितना कर सकते हैं उतना करने की कोशिश करते हैं। लेकिन बात फिर वही आ जाती है, किसी ऐसे बंदे को बताया जाए, वो कहते लो ये तो वहाबी बन गए, ये तो फलां हैं, ये तो फलां हैं, ये इनका तो अपना दीन अलग है, इनका तो अपना मनहज अलग है, अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए, अब क्या कर सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा क्वेश्चन विरासत, जी मेरा क्वेश्चन विरासत के बारे में कि मोस्टली हमारे जैसे मुल्कों में है कि कहा जाता है कि विरासत बेटों की है, तो जैसा कि हम कुरान पाक में पढ़ते हैं या नए विरासत के मसाइल के बारे में पढ़ते हैं तो उसमें बेटियों का बेटों का भी होता है, वालदैन या वालिद में से कोई इस तरह कह गया हो कि ये हिस्सा इस जायदाद में बेटों को दिया जाएगा, तो उसके बाद क्या बेटियों का उसमें हिस्सा बनता है या नहीं, जिस तरह कहते हैं ना कि बाद में कोई सुनने वाला अगर उसमें तब्दीली कर दे तो वो बेहतर है उसमें, आप मुझे जरा इसके बारे में डिटेल से बताएं। सर ऐसा है कि जो विरासत है ना, विरासत इसमें जिंदगी में विरासत नहीं होती है, जिंदगी में इंसान इंसाफ के साथ बेटे और बेटियों में बराबर तकसीम करने का ज़िम्मेदार है, ज़िंदगी में वरासत नहीं है, ज़िंदगी में बराबर से तकसीम करना होता है। ज़िंदगी के अगर ज़िंदगी में अगर किसी बाप ने अपने बेटे को कोई चीज़ दे दी कुछ, तो उसको चाहिए कि फिर दूसरे बेटों को भी उसी तरह दे या दूसरी बेटियों को भी उस तरह दे। यहाँ ये सही नहीं है कि वो फलां बेटे को ये चीज़ दे दी और फलां बेटे को ये ना दी, यहाँ दुनिया में ये ज़िंदगी में इंसाफ करना लाजिम है, यहाँ पे ये नहीं इसको विरासत नहीं बोलते, ज़िंदगी में दी हुई चीज़ों को विरासत नहीं बोलते। जब हम फौत कोई आदमी फौत हो जाता है तो अब अगर उसके नाम कोई प्रॉपर्टी कोई जायदाद है, उसकी कोई सिविंग है, उसका कुछ है,
तो फौत होने के बाद जो माल तकसीम होता है उसको वरासत बोला जाता है, और उसका बकायदा इस्लाम में एक तकसीम बकायदा कानून बयान कर, हम इससे अगली सूरत सूरत निसा में उसको पढ़ेंगे भी सही, कि बेटों को बेटियों के नस्बत दुगना मिलना है, माँ को छठा हिस्सा मिलना है, बीवी को औलाद होने की सूरत में जो है वो आठवां हिस्सा मिलना है, औलाद को इतना, सब के बकायदा हिस्से बता दिए। और ये फौत होने के इनके हिस्सों के अंदर कुछ तब्दीली नहीं की जा सकती। अगर वो ज़िंदगी में वसीयत करके चला जाए कि मेरे फौत होने के बाद मेरी वरासत में से मेरे फलां बेटे को इतना दे दिया जाए, फलां बेटी को, तो ये उसकी वसीयत कोई वैल्यू नहीं रखती है, वो ख़त्म। अब फौत होने के बाद माल को उसी तरह तकसीम किया जाएगा जो इस्लाम ने रूल बताया, उसकी वसीयत जो भी कर गया हो वो इस्लाम के यहाँ वैल्यू नहीं रखती है। उसकी वसीयत जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ पूरे माल में से तीसरे हिस्से में, वो भी ऐसे इंसान के लिए जो कानूनी तौर पे कुरान और हदीस में उसका वारिस नहीं बन रहा, यानी बेटा बेटी बीवी माँ जो हिस्सेदार बन रहे हैं उन हिस्सेदारों के अलावा से, अगर वो किसी और मदरसे के लिए, मस्जिद के लिए, किसी दोस्त के लिए, किसी और इंसान के लिए कोई हिस्सा मुतय्यन करना चाहता है, तो पूरे माल में से, पूरे उसकी वरासत में से तीसरे हिस्से तक उसको वसीयत करने का हक है, लेकिन उन वारिसों के लिए नहीं कर सकता। ला वसीयत अली वारिसिन, के किसी वारिस बनने वाले के लिए वो अलग से वसीयत करके उसका हिस्सा ज़्यादा कर दे या उसका कम कर दे, ये जायज़ नहीं है। अगर वो किसी को ज़्यादा या कम देना चाहता है तो ज़िंदगी के अंदर दे जाए, बेटियों को ज़्यादा दे दे बेटों के बराबर, बल्कि ज़िंदगी में देना लाजिम होगा। माँ को ज़्यादा देना चाहता है, बाप को ज़्यादा देना चाहता है, भाई को देना चाहता है, किसी और को देना चाहता है, तो ज़िंदगी में दे दे, कोई हर्ज नहीं, कोई गुनाह नहीं है। यहाँ ज़िंदगी में इंसाफ और बराबरी मकसूद है। ज़िंदगी के अंदर जो वरासत के कानून हैं, अब वो फौत होने के बाद जो वसीयत थी ना, के वसीयत करके करके फौत हो, वो इस्लाम में पहले थी, जब तक वरासत के कानून बयान नहीं हुए थे। जब वरासत के हिस्से मुतय्यन कर दिए गए तो अब इन लोगों के लिए वसीयत नहीं कर सकता, बाकी किसी के लिए करनी है तो कर सकता है माल के तीसरे हिस्से तक, या बाकी और चीज़ों की वसीयत कर सकता है। लेकिन वरासत के हिस्से जो हैं फौत होने के बाद वो फिक्स होते हैं, उसमें ऊपर नीचे कुछ नहीं हो सकता है। जी जी जज़ाकअल्लाह। मैंने ये इसलिए पूछा क्योंकि मैंने ये विरासत के बारे में हम लोग क्लासेस ले रहे थे, तो मेरे अभी क्वेश्चन में कंफ्यूजन है। कि एक हमारे जानने वाले, वो नहीं पता था ना, किसी को भी नहीं पता कि दो दिन के बाद उसकी डेथ हो जाए, लेकिन अचानक से जैसे हार्ट अटैक होता है तो दो दिन पहले वो कहते हैं कि ये 10 मरले का, ये जितना भी घर है इसमें इतना हिस्सा इस बेटे को देना है, इस बेटे को देना है, और ये इतना, तो इसके बारे में क्या है कि वो नहीं, अगर देखें अगर उन्होंने जिंदगी में दे दिया तो अब वो हिबा समझा जाएगा, इतना हिस्सा इस बेटे को होगा, इतना हिस्सा इस बेटी को होगा। अगर उन्होंने जिंदगी में दे दिया तो जिंदगी में दे दिया कि इतना हिस्सा 10 मरले उस बेटी को दे दिया, इतना अब वो विरासत में शामिल नहीं है, अब वो पहले से उन्होंने दे दिया, अब वो उनको हिस्सा दिया जाएगा अगर वो बोल के दे गए हैं। एक है कि उनका जो है, देखें ये जो कागजी तौर पे नाम लगवाना या कानूनी तौर पे करना होता है ये तो हमारे दुनिया के सबूत के लिए है, लेकिन अगर वो ज़बान से दे गए कि उन्होंने बोल दिया जिनके फौत होने से पहले कि इस घर का 10 मरले का मकान उसका है, 5 मरले उसके हैं, और ये ज़िंदगी में उन्होंने दे दिया, तो इसको हिबा बोला जाता है। हिबा का लफ्ज़ बोलना कोई ज़रूरी नहीं होता, हिबा का मतलब होता है देना, वो उन्होंने दे दिया। अगर वो ये कन्फर्म हो गया कि फौत होने से पहले वो अपनी जायदाद में से इतना हिस्सा फलां बेटे को या फलां बेटे को दे दिया था, तो अब वो वरासत में बाद में तकसीम नहीं होगा। इल्ला ये है कि वो उन्होंने बात कर रहे थे लेकिन दिया अभी नहीं था, बात कर रहे थे लेकिन उनका देना मकसद दिया अभी नहीं था। अब अगर ऐसी सूरत में इसको मुअल्लक करके कंफर्म किए हुए बगैर वो फौत हो गए, तो फिर वो सब चीज़ें वरासत के उसूल के मुताबिक तकसीम होंगी जो वरासत है। जी जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अल्लाह
अच्छा, ये जो सवाल YouTube पे पूछा गया है कि क्या हम आयतुल कुर्सी पूरी की पूरी एक रकत में पढ़ सकते हैं या कम से कम तीन आयतें होना लाजिम है? जी अस्सलाम वालेकुम, आप थोड़ा सा होल्ड कीजिएगा जो फ़ोन पे है, थोड़ा सा होल्ड कीजिएगा। ये जो सवाल पूछा जा रहा है कि फुल आयतुल कुर्सी हम नमाज में पढ़ सकते हैं या तीन आयात पढ़ना ये लाजिम है? देखें, तीन आयात की कहीं पे कोई कैद नहीं है। जहाँ पे तीन आयतें, वैसे वो बताते भी हैं, वहाँ पे ये भी कहते हैं कि तीन आयात छोटी या एक आयत कोई बड़ी, ये भी साथ। लेकिन ये तीन आयात छोटी या एक आयत बड़ी वाली बात भी कहीं हदीस पे मौजूद नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया फ़क़्रा मा तयस्सर मिनल क़ुरान, जितना भी आसान है इंसान, जितना भी आसानी से इंसान कर सकता हो, पढ़ सकता हो, वो पढ़ के अपनी नमाज में एक रकत में पढ़ सकता है। तो इसके बताना मकसद ये है कि आयतुल कुर्सी एक आयत है, तो इस एक आयत को वो एक रकत में पूरी में पढ़ सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं है, जायज़ है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, जी बात कीजिए अभी आप। जी वालेकुम सलाम। मुझे थोड़े वाजे करके बताइए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत से थे, तो ये मुझे थोड़ा कंफ्यूजन था समझ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत का मतलब ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना, आप सल्लम की फैमिली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली, इसका एहतराम और अदब करना अलग से भी लाजिम और ज़रूरी है। यानी जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुसलमान का अदब है, एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने वाले मुसलमान का एक अदब एहतराम है, इसी तरह जो अल्लाह के नबी सल्लम की फैमिली है। तो अब मैं कहूँ मेरी फैमिली, तो मेरी फैमिली में मैं फैमिली मेम्बर नहीं हूँ। अब अगर कहा जाए कि भाई मेरी फैमिली है ये, तो फैमिली के अंदर मैं ख़ुद भी तो अपनी एक फैमिली का मेम्बर हूँ ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अहले बैत का मतलब आप सल्लम का घराना, और आप सल्लम का वो फैमिली, वो घराना, वो बनू हाशिम कबीला है, जिस कबीले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए हैं, वो अहले बैत हैं। तो ख़ुद भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले बैत से हैं। जी बात समझ आ गई, शुक्रिया। जी, और एक सवाल पूछना था, इंडिया में ये बहुत होता है कि अहले हदीस के मस्जिद में जाके नमाज नहीं पढ़ो, वो अहले हदीस है, उन लोग वक्त से पहले अजान दे देते। तो जहाँ तक मेरी सोच है, मैं ये सोचती हूँ कि अहले हदीस तो यानी जो हदीस को फॉलो करते, तो फिर वो गलत कैसा होता है? उनकी अजान पहले हो जाती तो वहाँ नमाज नहीं पढ़ो, वक्त से पहले वो लोग अजान देते, तो इसमें क्या क्या? सिस्टर, अहले हदीस हदीस ही को मानते हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बोला है कि हर नमाज को उसके वक़्त, यानी उसके पहले वक़्त में पढ़ना ज़्यादा सवाब है, तो जब वो पढ़ते हैं तो उसमें गुनाह क्या है? तो ये जो जी वही सोचते, तो वही सवाल था मेरा भी आपसे। अल्लाह ताला आपको, तो बहरहाल वो अल्लाह के कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पे ही चलते हैं। तो जो हमारे लिए मकसद है, अल्लाह ने जो कुरान ने कहा है अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के नबी की इताअत करो। तो अगर कोई ग्रोह जो है, अगर कुछ लोग जो हैं अल्लाह के कुरान पे और हदीस पे अमल करते हैं, तो इसमें तो यही तो अल्लाह ने कहा है, इसमें कौन सी कोई बुरी बात है? जी जी, मैं अक्सर इंडिया में देखी हूँ कि लोग अहले हदीस की मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ते, ये बोलते कि वहाँ पे वक्त से पहले आजाद है, तेरे वाहले हदीस से वहां मत जाओ बस। तो जी, बहरहाल अल्लाह ताला सबको हिदायत दे। आमीन, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, ये जो मिक्सर पे सवाल पूछा गया है, मिक्सर पे कि कोई बच्चा अगर कोई अडॉप्ट किया हुआ है तो क्या उसमें विरासत में उसका हिस्सा है? जी ज़रा आप होल्ड कीजिएगा जो फ़ोन पे हैं, आप थोड़ा सा होल्ड कीजिएगा। जो ये सवाल पूछा गया है मिक्सर पे कि जो बच्चा अडॉप्ट किया हो, क्या उसका वरासत में हिस्सा है? तो याद रख लें, उस बच्चे का वरासत में हिस्सा नहीं है। जो बच्चा अडॉप्ट किया हुआ होता है उसका वरासत में हिस्सा बाकायदा फिक्स नहीं है, लेकिन फौत होने वाला, जैसे मैंने पहले बताया है, अपने माल में से तीसरे हिस्से तक, यानी पूरी जायदाद को अगर तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाए, तो एक हिस्से तक वो किसी के लिए वसीयत कर सकता है।
तो तीसरा हिस्से की अगर अपने अडॉप्ट किए हुए बच्चे के लिए कोई जायदाद की उस तीसरे हिस्से में से वसीयत करता है, तो चूंकि ये अडॉप्ट किया हुआ बच्चा लीगली कोई वारिस नहीं बन रहा होता है, तो इसके लिए वो थर्ड में से वसीयत कर दे तो वो जायज़ है। तो इस तरह या ज़िंदगी में उसे कोई दे दे, लेकिन फौत होने के बाद जो वरासत होती है उसमें इस अडॉप्ट वाले बच्चे का हिस्सा नहीं होता है। जी अभी आप बात कर सकते हैं जो फ़ोन पे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मेरा भी सवाल इसी बारे में था, आपने वो एक सिस्टर ने सवाल किया था तो मेरे जहन में भी आ गया कि अब मेरे सुसर ने अपने फौत होने से पहले अपनी सारी जमीन वगैरह जो है वो अपने चार बेटों के नाम कर दी। अब उनकी दो बेटियां भी हैं, उन्होंने उनको कुछ नहीं दिया कि अब उनके बेटों को उनको अपनी बहनों के हिस्से देने चाहिए या नहीं, इसके बारे में। देखिए, अगर उसने ज़िंदगी में अपने बेटों के नाम पे कर दिया था तो अब ये उसकी वरासत तो नहीं बनेगी, अब वरासत तो नहीं बनेगी कि ये वरासत बन के बेटियों को हिस्सा मिले, ये वरासत नहीं, क्योंकि ज़िंदगी में ही बाप ने अपने चारों बेटों के नाम पे सारी ज़मीन कर दी, तो अब फौत होने के बाद उस बाप की कोई जायदाद गोया के है ही नहीं है जो वरासत बन सके। लेकिन ये बाप ने जो किया है सिर्फ बेटों के नाम पे किया और बेटियों को नहीं दिया, तो ये उनकी तरफ से इंसाफ नहीं है, ये उनकी तरफ से सही नहीं है। तो अगर बेटे जो है वो चाहते हैं कि हमारा वालिद जो है उसको हम उसने जो इंसाफ नहीं किया था हम उनको, यानी ताकि हमारे वालिद के ऊपर कोई बोझ ना हो, उनके ऊपर कोई हक क़यामत वाले दिन ना हो, तो उनको चाहिए कि अपनी बहनों को भी हिस्सा जो है वो अपने अपनी तरह का जितना जितना उनको है उतना उतना हिस्सा अपनी बहनों को भी जो है वो दे दें, ताकि ज़िंदगी में जो बाप ने बेटों में बराबर किया था तो इसी तरह दो बहनों को भी बराबर हो जाए। जी लेकिन ये वरासत नहीं है। बहुत शुक्रिया। जी जज़ाकअल्लाह सर। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी मेरा ख़्याल अभी बहुत से सवालात हो गए हैं, मैं इसी के साथ क्या जी, जो सवाल है कि क्या माँ भी वसीयत कर सकती है बाप के फौत होने के बाद? तो माँ के पास अगर अपनी कोई जायदाद है तो ये हर एक के लिए है, अपने माँ अपने माल में से तीसरे हिस्से तक की वसीयत कर सकते हैं किसी ऐसे के लिए जो वरासत में शामिल ना हो। बाकी माँ अगर फौत हो जाएगी तो माँ की वरासत जो भी उसके पास अगर कोई जेवर है, अगर कोई प्रॉपर्टी है, अगर कोई जायदाद है, तो उस माँ की जायदाद में से भी औलाद के हक़ में उसी तरह ही तकसीम होगी जैसे वालिद की तरफ से तकसीम होती है। तो सब की तरफ से वरासत में तकसीम इस्लामी लिहाज से उसका रूल एक ही है। जज़ाकुमुल्लाह अहसन जज़ा। अल्लाह आप लोगों को जज़ा खैर अता फ़रमाए, अल्लाह ताला हमें इस सब पे अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, अल्लाह ताला हमें दुनिया और आखरत में हर किस्म की भलाई अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाह अहसन अलजज़ा। आज मैं इसी पे इक्तफ़ा करता हूँ, इंशाअल्लाह ताला बाद की आयात इंशाअल्लाह आइंदा क्लास में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाह अहसन अलजज़ा। तमाम मुसलमान बहन भाइयों से मेरी ये गुजारिश ये है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियोस को आगे भी शेयर करें, इंशाअल्लाह ताला ये सब के लिए सदका जारिया जो है वो बनेगा। आप अपनी राय का कमेंट्स में पूरी तरह इजहार कर सकते हैं और अगर कोई बात पूछना चाहें तो आप कमेंट्स में पूरी तरह पूछ सकते हैं। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।